feeling. हेलो एंड वेलकम, मैं स्वागत करती हूं आपका आरसीआई के नव शिखर चैनल पर। एक बार फिर हम आपके सामने उपस्थित हैं एक नए डिस्कशन और एक नए एक्सपर्ट के साथ। आज का जो हमारा डिस्कशन का टॉपिक है, दैट इज एजुकेशन नीड्स ऑफ द चिल्ड्रन विद लो विजन। एंड फॉर द पर्पस इन आर स्टूडियोज वी हैव डॉक्टर स्वाति सान्याल, हु इज अ कोर्स डायरेक्टर इन दुर्गाबाई देशमुख कॉलेज ऑफ स्पेशल एजुकेशन फॉर विजुअली इम्पेयर्ड, एंड हैव बीन वर्किंग इन दिस फील्ड सिंस लास्ट 20-25 ईयर्स। आई वेलकम यू मैम इन आवर स्टूडियोज। इससे पहले कि हम आज का डिस्कशन आगे बढ़ाएं, मैं एक बार हमारे दर्शकों को याद दिला दूं कि आप चाहें तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे आरसीआई स्टूडियोज़ के नंबर पे। हमारा नंबर है, टोल फ्री नंबर इज 1800112008, यानी कि 1800112008। हमारा लैंडलाइन नंबर है 2611265116 13, यानी कि 2651113। एंड आर फैक्स नंबर इज 2651609, यानी कि 2651106। तो मैम शुरू करते हैं आज का ये हमारा डिस्कशन। सो बिकॉज आज का हमारा जो डिस्कशन है दैट इज बेस्ड अपॉन लो विजन चिल्ड्रन, सो आई वुड जस्ट लाइक यू टू टेल आर व्यूअर्स के वॉट एग्जैक्टली डज दिस टर्म लो विजन मीन्स। Before I start my presentation, I would like to say namaste to all the viewers. And as probably some of you are aware that in our PWD Act, 7 categories of disability have been addressed to. Out of them, blindness is one, and another one is very distinct from the blindness, that is low vision. Both of them are coming under visual impairment. Now, since today we are going to talk about educational needs of children with low vision, it is important for all of us to understand how our Act has defined low vision. Persons with low vision means a person with impairment of visual functioning even after treatment or standard refractive correction, but who uses or is potentially capable of using vision for the planning or execution of a task with appropriate assistive devices. The definition in itself may not mean much to all of us, but let us go into a little detail of the definition to have a better understanding of the meaning of low vision. Low vision kise keh rahe hain, na keh rahe hain, low vision vyakti wo hain jinke visual functioning mein, drishti ki karya kshamta mein kya hai, kathinai hai. कब कठिनाई है? जबकि उनकी उपचार भी हो गया है या रिफ्रैक्टिव करेक्शंस हुई है, अर्थात चश्मे आदि दे गया है, उसके बावजूद भी क्या हो रहा है, वो व्यक्ति पूरी तरह से देख नहीं पाते हैं, फिर भी क्या है,
ही इज पोटेंशियली केपेबल ऑफ यूजिंग हिज विजन. दैट मीन्स उसके पास जितना भी विजन है उस विजन की सहायता से वो कुछ दृष्टिमूलक कार्य को कर सकता है. दृष्टिमूलक कार्य अगर मैं आप लोगों से जानना चाहूँ या बात करना चाहूंगी, दृष्टिमूलक कार्य जैसे मान लीजिए प्रिंट की रीडिंग राइटिंग हो गई, या आप सुई धागे के कुछ काम कर रहे हैं, या आप ड्राइंग पेंटिंग कर रहे हैं. दीज आर द टास्क विच रिक्वायर्स विजन एंड दिस पर्सन विथ सम काइंड ऑफ असिस्टिव डिवाइसेस मे बी एबल टू कैरी आउट सम ऑफ दिस विजुअल वर्क. नाउ लेट मी गो टू अनदर डेफिनेशन विच इज अ लिटिल मोर क्लियर देन द PWD एक्ट डेफिनेशन. दिस इज गिवन बाय WHO. व्हाई इट इज अ लिटिल मोर क्लियर, इट विल बी evident when I read it out to you. A person with low vision is one who has impairment of visual functioning even after treatment, for example an operation and or standard refractive correction, and has a visual acuity of less than 6/18 to light perception, or a visual field of less than 10 degrees from the point of fixation, but who uses or is potentially able to use vision for the planning and or execution of a task. Where is the essential difference between the two definition? You could see here in this WHO definition, a measurement of vision, visual acuity has been given, 6/18. What does that denote? Many of us have already been to a doctor's clinic and we have seen that the doctors use a chart to measure our visual acuity. A normally seeing person will have visual acuity 6/6. That means there is a chart in the doctor's chamber, we call it a Snellen chart. In the Snellen chart there is a big large E. A normally seeing person will be able to see that chart from 60 meters, whereas a visually impaired person or a low vision person will have problem. The last line in that E chart is could be seen from 6 meters could be 6 seen from 60 meters, and this person will have to come as close as 18 a normally seeing person will be able to see that from 18 meters, and this person will have to come as close as 6 meters to see that chart. It is not a fraction, it is just from where a normally seeing person can be able to see that E from 18 meters, and this person will have to come as close as 6 meters to see that chart, that E. And then there is another clause which you can see from here, that is a visual field of less than 10 degrees from the point of fixation. Point of fixation means you are just, suppose you are just looking straight on the wall. You are not moving your eyes at all, you are just fixating it on the wall. If you are a normally seeing person, if you spread your hands on both the sides, you just rotate your fingers a little, wave it a little. If you are normally seeing person, you will be able to see your fingertips. But if you are a visually impaired person or a low vision person, this will become as narrow as 10 degree from the point of fixation. So these are the things which generally a doctor would decide. It is not a function of a teacher to decide, but then again it is easier for a doctor easier for us to understand if there is certain measurable index to understand what is low vision. And the next thing is the same, that he is potentially able to use vision for the planning and execution of a task. So you mean to say a person who's suffering from low vision, so you know still there's a potential you know remain in them after their respective limitation that they have. Actually the thing is there was a time when we really were not clear that how much this person can see. Yeah. Sure, since he has a problem with vision, he should be treated as blind and not given any opportunity to use his vision. Yeah. There was a time in ancient times when we used to have classes for sight saving. Mm-hmm. Like in those classes, we used to advise not to use your vision. Mm-hmm. Because we were afraid if you use your vision, you lose it. Yeah. But later on, the idea
वॉज प्रूव टू बी रॉन्ग एंड वी हैव नाउ अंडरस्टूड कि ऐसा नहीं है कि अगर आप अपनी दृष्टि को इस्तेमाल करेंगे तो खत्म हो जाएगा. इन बच्चों के पास, इन व्यक्तियों के पास विजन है. खाली क्या अंतर पड़ रहा है, जो चीज देखने के लिए हम 18 मीटर से देख सकते हैं, वो 6 मीटर पे जाके देखेंगे या उससे भी थोड़ा और पास जाना पड़ेगा. ये जरूरी नहीं है कि जिस तरह से एक देखने वाले जना उसको एकदम स्पष्ट रूप से कर सकते हैं बिना किसी सहायता से, वो उतनी सहायता से, बिना सहायता से वो काम कर पाए. So you mean to say that from the earlier times the perception has totally changed. Totally now. changed, and earlier whoever used to come to a blind school used to treat them as blind. Okay. Now the idea has become very, very clear, and for that, what is important is testing the vision. Like you'd find many of these children coming to the school with the certificate, with the medical certificate saying that. The child is blind, but we have seen if you just go take them to a doctor for further investigation, they still have some remaining vision, usable vision, which they can use for their reading, writing, or other maybe mobility, depending on the amount of vision. So it's very important to get the vision tested. The general instruction is a history is taken, the eyes are examined. Distance acuity, both eyes together, then maybe right eye, then the left eye separately is taken. Near visual acuity is also taken, also seen. And the moment a teacher feels that it's not really the one, the normal thing, we should refer to eye doctor. Generally, it's in the curriculum of a special teacher preparation, so they know about this preliminary assessment, which we call as functional vision assessment. तो जैसा हमें हमारे एक्सपर्ट ने अभी बताया कि there's always a difference between a person who's completely blind and a person who's suffering from the low vision. हालांकि हमें जैसा हमारे एक्सपर्ट ने बताया कि इन अर्लियर टाइम्स देयर वाज अ परसेप्शन कि ऑल दो द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम लो विजन तो भी उसे ब्लाइंड कंसिडर किया जाता था एंड बहुत ही कम जो था उन दोनों में डिफरेंस समझा जाता था. बट नाउ इन द रीसेंट टाइम्स द परसेप्शन एंड द अवेयरनेस बोथ हैव ड्रास्टिकली चेंज्ड एंड अ पर्सन हु सफरिंग फ्रॉम द लो विजन मीन्स के एक ऐसा व्यक्ति जिसका जो ट्रीटमेंट है वो कराया जा चुका है या इन प्रोसेस में है या फिर बाहर एक्सटर्नल जो सपोर्ट है उन्हें भी प्रोवाइडेड किया जा चुका है जिनको कि हम स्पेक्टिकल्स कह सकते हैं. बट स्टिल कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको वो सक्षम नहीं है पूरी तरह से देखने में या फिर यूं कह लीजिए कि स्टिल देयर इज अ पोटेंशियल विच इज बीइंग लेफ्ट इन देम या जो उनका रेजिडुअल विजन की हम बात करते हैं दैट कैन बी यूज्ड फॉर प्लानिंग और एग्जीक्यूशन ऑफ अ पर्टिकुलर टास्क की जब हम बात करते हैं. सो कमिंग टू द असेसमेंट जैसा कि आपने हमें बताया सो व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट टू कंडक्ट अ असेसमेंट यू नो फॉर अ पर्सन एज आई टोल्ड यू कि पहले हम लोग सोचते थे अगर ब्लाइंड स्कूल में बच्चा आया, स्कूल फॉर द ब्लाइंड में बच्चा पढ़ने आया है तो इसका मतलब ब्लाइंड ही है. ब्लाइंड का मतलब उसको बिल्कुल ही थोड़ा सा भी दिखाई नहीं देगा, कुछ भी नहीं कर पाएंगे. तो ये जब से अवेयरनेस शुरू हुई, अवेयरनेस आई, तो ये समझ में आया है कि बच्चे को अगर हम बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व करें तो हम लोगों को पता चल सकता है कि किन किन कामों में अपना विजन को यूज कर रहा है. जरूरी नहीं है कि हम चश्मा दे या कोई भी चीज दे उसका दृष्टि सामान्य बन जाएगा. सामान्य ना भी बने फिर भी वो कुछ काम ऐसा है जो देखकर कर सकते हैं. और हम सभी लोग समझ सकते हैं अगर बिल्कुल ना दिखाई दे और थोड़ी बहुत भी दिखाई दे दोनों में काफी अंतर पड़ जाता है उस व्यक्ति के जीवन की हिसाब से अगर हम इसको देखें. तो फंक्शनल विजन असेसमेंट इज अ कंपल्सरी पार्ट ऑफ आवर टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम. वी ट्राई टू ट्रेन all our teachers to do the functional vision assessment. This of course have come off late. पुराने समय पे हम लोग इस चीज को इतना जानते भी नहीं थे, नहीं भी बताते थे, लेकिन आजकल functional vision assessment as a compulsory thing in the curriculum of RCI डाला गया है. और functional assessment है क्या? Focus on gathering information about how children use their vision to explore, learn, plan and execute their plans in the context of their daily activities. बहुत सिंपल सा अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं, अगर आप ब्लाइंड बच्चों के स्कूल में ही गए आप तब भी देखेंगे उनमें से कोई एक आध बच्चा, अगर मान लीजिए आपका लो विजन के अवेयरनेस ना भी हो, सामने आपने कोई चीज रखा है वो बच्चा उसको उठाता है, बिल्कुल आंख के पास ले जाके देखने की कोशिश करता है.
पहले हम लोग सोचते थे दिखता तो कुछ है नहीं, ऐसे ही खेल रहा होगा कलम से। अब ये सब चीजें एक टीचर के लिए इंडिकेशन हो गया है, ही और शी इमीडिएटली अंडरस्टैंड्स, इट मींस द चाइल्ड प्रोबेबली हैज सम विजन लेफ्ट इन हिज आईज, सम सेंसेशन, विजुअल सेंसेशन उसके पास है जिसे वो यूज करने की कोशिश कर रहा है। और अगर वो कोशिश करता है तो हमारा फर्ज बनता है कि हम कैसे उसको ट्रेन करें सो दैट ही कैन यूज हिज विजन मोर मीनिंगफुली। और इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम कहते हैं कुछ विजुअल स्किल एरियाज है, कोई भी काम देखकर करने के लिए कुछ दृष्टि दक्षताएं हैं, उन दृष्टि दक्षताओं के लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले उनको समझते हैं कि चलिए कौन कौन सी दक्षताएं हैं। एक तो है अवेयरनेस एंड अटेंशन टू ऑब्जेक्ट। जैसे मैंने अभी आपसे कहा है कि अगर वस्तु पड़ा है और बच्चा उस तरफ देख रहा है या देखने की कोशिश कर रहा है, इसी से एक टीचर को आइडिया लग सकता है, इसका मतलब है उसको चाहे हल्का सा भी है लेकिन दिखाई देता है। नेक्स्ट जो हम लोग असेस करते हैं, दैट इज कंट्रोल ऑफ आई मूवमेंट्स, दैट इज ट्रैकिंग। आंखों के सामने से कोई गतिशील वस्तु चला गया, समथिंग, सम मूविंग ऑब्जेक्ट इज पासिंग इन फ्रंट ऑफ योर आईज, व्हाट विल वी डू इफ यू आर अ सीइंग पर्सन, वील इमीडिएटली ट्राई एंड फॉलो दैट मूवमेंट। ये है कंट्रोल ऑफ आई मूवमेंट्स, कितना वो कर पाता है, कैन ही ट्रैक। आपको लगेगा ट्रैक अगर नहीं भी कर पा रहा है तो क्या हो गया, लेकिन ट्रैकिंग आप देखेंगे अगर आप रास्ते भी निकले हैं, सामने से कोई गाड़ी गई या आपके सामने से कोई व्यक्ति गुजर गया, सामने से निकल गया, तो आपको क्या है, आपका जो विजन है वो ट्रैक करके पता करता है कि अभी क्या हुआ है। देन देयर इज कंट्रोल ऑफ आई मूवमेंट्स व्हिच इज नोन एज स्कैनिंग। स्कैनिंग जैसे मान लीजिए एक बहुत सीधा सरल सा उदाहरण अगर मैं आपको दूं, आप मार्केट में गए, आपको मान लीजिए टमाटर लेना है और सब्जी वाले के पास ढेर सारे सब्जी रखे हैं, जो उसको जिसको पूरी तरह से दिखाई देता है वो क्या करता है, ही जस्ट स्कैन्स एंड गोस नियर द टमाटर और वहीं से उठाना शुरू करता है। अर्थात हम क्या करते हैं, अपना दृष्टि को दौरा देते हैं कि भाई कहां क्या है, हम उसको स्कैन कर लेते हैं। एंड दिस स्कैनिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी सिट डाउन टू रीड एंड राइट। तो ये एक जरूरी चीज है, ये स्किल भी बच्चे में है नहीं है ये देखना आवश्यक हो जाता है। बट देन ट्रैकिंग एंड स्कैनिंग, दीज आर बोथ ऑफ देम, दे डज इन्वॉल्व द कंट्रोल ऑफ द आई मूवमेंट, दीज आर डिपेंडेंट ऑन कंट्रोल ऑफ आई मूवमेंट्स। इन सर्टेन आई कंडीशंस द चाइल्ड मे हैव प्रॉब्लम इन आई मूवमेंट्स, सो वी नीड टू अंडरस्टैंड कैन ही ट्रैक, कैन ही स्कैन। इफ ही इज नॉट बीइंग एबल टू डू दैट, देन वी हैव टू थिंक ऑफ सम ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट फॉर द चाइल्ड। वी मे हैव टू move the book if he is not being able to move his eyes in the proper direction. Certain other accommodations will be required then. But this is just the time when we are trying to assess the different visual skills, what the child actually has and where he has problem. Because these are the important visual skills required for doing any visual task. Then discrimination of objects by looking at the objects, can you discriminate between large and small, more and less, thick and thin, and that kind of thing. It's not through touch, it is more through their vision can they do it, because even a totally blind child will be able to discriminate between objects, but that is through touch. Here we have to see, can he discriminate between objects by seeing? Then discrimination of details to identify actions. You might just do certain gestures or actions in front of the child, just standing there, move your hands. If the child is able to see it, then it means that he can identify the actions or maybe the gestures. One might just feel if he cannot understand the actions, what is the problem? There is problem, because whenever we talk of nonverbal communication, we use lot of actions and gestures. Right. And if a person can see those actions and gestures, he is definitely in a better position than the other person who cannot see it at all. Then match objects by looking at it. You can give two objects of maybe of similar size or dissimilar size, and the person has to look match at them it. And then match. Discrimination of details in pictures. There could be, you can give them pictures where different actions are shown, or maybe from a picture you have to identify the parts of a flower or maybe a tree with flowers, but every picture has to be very distinct and clear. Then identification and perception of numbers and words, this come at a later stage.
Because if you don't teach numbers and words, the person in any case will not be able to identify them. Right. So it comes at a later stage when we are sure that the person can do this, this, this. So as you said that initially we can just start with identification of the common objects that we have in our surroundings. And, if you see that the child is showing interest in looking at, is being interested in discriminating the things by seeing, then it becomes more important for us to go into the detail of his visual skill areas and then train him accordingly. There are certain general principles. I will not go into the detail because it will take a very long time if I have to go into the detail of functional vision assessment. But the general principles are work from simple to complex, which goes without saying. You have to show simple objects, simple drawings and diagrams, and then proceed to a more complex one. Real to pictures. Real objects are easier to identify because those are three-dimensional things, and pictures are in two-dimension. It's difficult to identify to begin with. And then from familiar objects to unfamiliar. The children, they are familiar with certain objects, everyday objects. Start with that. See if he can identify those objects. If he can, then go to the unfamiliar things. Start with outlines and shapes of real objects, then to ones on paper, as I have told you. Initially, maybe if I have to show a mango, I will show the real mango first, and then maybe the outline shape of the mango, and then a more difficult mango with the leaves and other color shades and everything. Maybe at a later stage, if he can see it, he will be able to understand. Do not forget to include colors. Colors makes at times seeing much easier. So it is important that we use colors. But colors should be meaningful. Color should have a good contrast. Like you show a mango in a blue color, will again give him a wrong concept. There's no point in giving that. Start with action and sequence in pictures. We can show them action pictures and ask, what is the boy doing in this picture? The child will say, he's running, he's throwing a ball, he's trying to, pointing at an object or something like that. And then we can give them stories and ask them to sequence those pictures. And lastly, work with numbers and letters. Okay. We'll come back to the general principles and hum hamare expert ke saath baat karenge ke what are the you know further details when we work with a person who's suffering from the low vision. We'll come back after the short break. Hum aaj ka discussion hamare expert ke saath jari rakhenge. Kahin mat jaiye, hum wapas aayenge is chote se break ke baad. This is Apana. She loves chess and Shah Rukh Khan. Her best friend is Swati. She also has visual impairment. This is Neeraj. He plays many instruments. He loves Mohammad Rafi and cricket. He also uses crutches for mobility. This is Raj Bala. With her husband and daughter. She loves cooking and watching TV. She also has cerebral palsy. Look beyond the disability. Look at the person.
वेलकम बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक. हम वापस अपने डिस्कशन को जारी करते हैं हमारे एक्सपर्ट के साथ. ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि व्हाट आर द डिफरेंट विजुअल स्किल्स एंड व्हाट आर द बेसिक जनरल प्रिंसिपल्स दैट हैज टू बी फॉलोड व्हाइल वन इज टीचिंग द पर्सन हु सफरिंग फ्रॉम द लो विजन. हमें हमारे एक्सपर्ट ने बताया दैट देयर आर वेरियस जनरल प्रिंसिपल, जैसे कि सिंपल टू कॉम्प्लेक्स की हमने बात की थी, कि जो बेसिक इंस्ट्रक्शंस हम फॉलो करेंगे किसी भी कॉन्सेप्ट को सिखाते हुए किसी भी व्यक्ति को जो लो विजन से सफर कर रहा है. देन वील स्टार्ट विद अ बेसिक सिंपल इंस्ट्रक्शन फर्स्ट एंड देन वी हैव टू ग्रेजुअली मूव ऑन टू द कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शंस. आफ्टर दैट हमें हमारे एक्सपर्ट ने बताया था कि बिफोर इंट्रोड्यूसिंग अ सर्टन कॉन्सेप्ट टू द चाइल्ड, जैसे कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ द फ्रूट्स या वेजिटेबल्स की बात की थी, तो वील स्टार्ट विद अ कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट फर्स्ट. जैसे कि हमें एग्जाम्पल दिया था हमारे एक्सपर्ट ने कि अगर हम चाहते हैं कि बच्चा जो है आइडेंटिफिकेशन ऑफ मैंगो सीखे, तो इट विल बी प्रेफरेबल कि हम बच्चे को पहले एक जो रियल मैंगो है वो दिखाएं एंड देन आफ्टर दैट वी विल मूव ऑन टू द फर्दर स्टेप्स लाइक शोइंग अ पिक्चर ऑफ अ मैंगो और ड्रॉइंग द आउटलाइन ऑफ द मैंगो ऑन अ वर्कशीट. देन द पर्सन हु सफरिंग फ्रॉम द लो विजन, और उनके लिए बहुत जरूरी होता है कि कलर्स का जो इंट्रोडक्शन है उन्हें दिया जा सके एंड राइट कंसेप्ट में और राइट सेंस में दिया जा सके. लाइक कमिंग बैक टू द एग्जांपल ऑफ दैट मैंगो, इट विल बी द राइट थिंग टू डू अगर हम मैंगो का जो कलर है येलो के साथ शुरुआत करें रादर देन शोइंग हिम अ ब्लू और अ पिंक मैंगो. एंड उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे विजुअल स्किल्स के बारे में हमें हमारे एक्सपर्ट ने बताया था कि विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द असेसमेंट ऑफ अ पर्सन हु सफरिंग फ्रॉम लो विजन. तो मैम ये तो बात थी अबाउट दी जनरल प्रिंसिपल्स की जो आपने बात की, जो इम्पोर्टेंट विजुअल स्किल्स की बात की असेसमेंट के लिए. सो बिसाइड्स दैट व्हाट आर द इम्पोर्टेंट टीचिंग टेक्निक्स यू वुड लाइक टू शेयर विद आवर व्यूअर्स, कि जब हम किसी भी लो विजन व्यक्ति के साथ डील करते हैं तो. देखिए आज की तारीख में हम सभी लोग जानते हैं कि बच्चे जो लो विजन बच्चे हैं लाइक एनी अदर चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटी आपके समावेशी विद्यालय में इंक्लूसिव स्कूल में आ सकते हैं. तो मैं पहले आप लोगों से वही सिंपल टीचिंग टेक्निक्स की बात करूंगी जो कि कोई भी टीचर किसी भी क्लासरूम में फॉलो कर सके. जैसे मान लीजिए सबसे जरूरी आप क्या करेंगे, जो भी आप ब्लैक बोर्ड में लिख रहे हैं, जो कुछ आप ब्लैक बोर्ड में लिख रहे हैं जो आपके क्लास में सामान्य देखने वाले बच्चे हैं वो तो पढ़ लेंगे, लेकिन अगर आपके कक्षा में एक बच्चा है जो लो विजन है, और साथ ही साथ अगर मैं इस समय ये भी कह दूं आपको एक बच्चा अगर आपके क्लास में ऐसा भी है जिसको पूरी तरह से दिखाई भी नहीं देता है, इन दोनों के लिए ये मुश्किल हो सकता है कि आपका ब्लैक बोर्ड में क्या लिखा हुआ है उसको अच्छी तरह से पढ़ नहीं पाएगा. एक तो पढ़ ही नहीं पाएगा, दूसरे को भी पढ़ने में दिक्कत हो सकता है. कई बार कई बच्चे जिनकी लर्निंग डिसेबिलिटी है उनको भी ब्लैक बोर्ड देख के पढ़ने में दिक्कत हो सकती है. तो हम कहते हैं कि रीड आउट व्हाइल राइटिंग ऑन द बोर्ड, बट डोंट फेस द बोर्ड. बोर्ड को ऊपर लिखने के बाद उसको आप पढ़ दीजिए बच्चे के लिए कि आपने बोर्ड में क्या लिखा है. तब क्या होगा, जो आपका लो विजन बच्चा है क्लास में वो भी वो चीज को समझ सकेगा या नोट कर सकेगा. एक चीज पे हमें और ध्यान देना पड़ता है, हम सभी लोग जानते हैं अगर पेपर पे बहुत ग्लेयर है या इस समय जैसे मेरे आंखों के ऊपर काफी रोशनी आ रही है, इन सब से क्या होता है आंखें थोड़ा चौकाचौंध हो जाता है, हमें पढ़ने में और दिक्कत आती है. तो हमें प्रॉपर लाइटिंग की तरफ ध्यान देना पड़ेगा कि विदाउट ग्लेयर प्रॉपर लाइटिंग हो क्लासरूम में. ब्लैक बोर्ड के ऊपर या आपके व्हाइट बोर्ड के ऊपर बहुत ज्यादा रोशनी आए बच्चे पढ़ ही ना पाए, उससे कोई फायदा नहीं है. और क्या है, इन बच्चों को चूंकि लिखने में दिक्कत है पढ़ने में दिक्कत है मतलब समय ज्यादा लगेगा, इसलिए प्रोवाइड एक्स्ट्रा टाइम, गिव एक्स्ट्रा टाइम. और आप क्या कर सकते हैं, अगर इनके आंखों के दृष्टि के बारे में हमें प्रॉपर आइडिया है तो हमें यह भी पता है कि एक लगातार अगर आंखों से काम करना पड़े ये थक जाएंगे. सो बीच बीच में हमें रेस्ट एंड पॉज का प्रावधान रखना पड़ेगा कि थोड़ी देर के लिए आप उससे कह सकते हैं कि आंखें बंद कर लीजिए या थोड़ा दो उंगली लगा के आंख थोड़ा सा ऐसा खींच लीजिए, थोड़ा आंखों के ऊपर हाथ रख लीजिए. इन सब चीजों से उसको क्या मिलेगा, आराम मिलेगा. बहुत बार ऐसे बच्चे क्या है बहुत झुककर लिखते हैं, जब ज्यादा झुक के लिखते हैं तो उनके गर्दन पे भी दर्द होने लगता है. इन सब चीजों की वजह से रेस्ट एंड पॉज इज इम्पॉर्टेंट. देन पीयर कोऑपरेशन,
अगर इंक्लूसिव विद्यालय में है जहां उनके साथ पढ़ने वाले बहुत सारे देखने वाले बच्चे हैं, उनके साथ इनका कोऑपरेशन जितना बढ़ाया जाएगा तो क्लास के दूसरे साथी इसकी मदद कर पाएंगे उन दृष्टिमूलक कार्यों में जिनमें ये पूरी तरह से सक्षम नहीं है। और कई बच्चों के इनमें से जरूरत पड़ेगी लार्ज प्रिंट मटेरियल की। लार्ज प्रिंट मटेरियल क्या है, अगर मैं आपको बहुत सरल सा उदाहरण बताऊं, हम लोग दूसरी तीसरी क्लास तक में जितनी मोटे अक्षरों की किताबें पढ़ते थे, किसी किसी बच्चे को उतनी मोटे अक्षरों की किताब की जरूरत पड़ेगी। जहां वो संभव नहीं है, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होने लगेगा, कभी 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 आप लोग लार्ज प्रिंट की किताब नहीं दे पाएंगे, देन वी विल हैव टू लुक फॉर अदर ऑल्टरनेटिव लाइक मैग्नीफायर्स और अदर ऑप्टिकल डिवाइसेस। लेकिन चाहे आप कुछ भी करें, बिसाइड्स बुक आई थिंक लार्ज वर्कशीट्स और लार्ज फ्लैश कार्ड्स कैन आल्सो बी यूज्ड बाय टीचर्स। यस यस यस, बट दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक क्लियर दैट व्हेन द चाइल्ड इज इन अ इंक्लूसिव सेटअप, अ रेगुलर टीचर मे नॉट टेक ऑल द पेन टू प्रोवाइड एवरीथिंग। सो आई एम ट्राइंग टू हाईलाइट ओनली दोज टेक्निक्स व्हिच द टीचर कैन डू वेरी easily. इसके लिए उनको बहुत ज्यादा वीएलओ विजन के बारे में जानकारी भी रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और चाहे कुछ भी करें हम ये करेंगे, वी शुड हाईलाइट द सक्सेस एरिया। ये बच्चे कई बार पीछे चलते हैं, कई बार सबके साथ बराबर नहीं कर पाते हैं, कई बार लगता है इसको सब दिखाई देता है, कई बार लगता है उसको बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है। ऐसा जब लगता है तो बाकी लोग उसको टीज भी करते हैं, मजाक भी करते हैं, तो टीचर को थोड़ा सा इस बात पे ध्यान देना है कि पीयर कोऑपरेशन भी बढ़ाओ और उस बच्चे की जो खास एरिया है, जो उसकी सक्सेस है, उसको क्लासरूम में वो हाईलाइट करे। इज इट क्लियर? या और बोलिए आगे और कुछ बताओ। हम आगे बढ़े, मैं एक बार हमारे दर्शकों को फिर याद दिला दूं दैट इफ यू वांट टू आस्क एनीथिंग टू आवर एक्सपर्ट और इफ यू हैव एनी क्वेरीज यू कैन कॉल अस ऑन आरसीएस स्टूडियोज नंबर। आवर टोल फ्री नंबर इज 1800112008। आवर लैंडलाइन नंबर इज 2651613 एंड आवर फैक्स नंबर इज 2651609। तो हमें हमारे एक्सपर्ट ने बहुत अच्छे टिप्स दिए अबाउट जो टीचिंग टेक्निक्स हो सकती हैं व्हाइल वन इज डीलिंग विद अ पर्सन विद अ लो विजन। जैसे कि हमें हमारे एक्सपर्ट ने टीचिंग टेक्निक्स के बारे में बताया। सो व्हाट ऑल द टीचर कैन डू इज रीडिंग आउट व्हाइल राइटिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड सो दैट इफ अ चाइल्ड मे नॉट बी एबल टू लुक ऑफ व्हाट इज बीइंग रिटन ऑन द ब्लैक बोर्ड दैट क्लियरली देन ही मे लिसन टू इट कि ब्लैक बोर्ड पे जो टीचर है वो क्या लिख रही हैं। देन प्रॉपर लाइटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट इन अ क्लास रूम दैट हैज अ चाइल्ड हु हैज लो विजन। देन एक्स्ट्रा टाइम कैन बी गिवन टू द चाइल्ड, द रेस्ट एंड पॉज शुड बी प्रोवाइडेड टू द चाइल्ड एट द रेगुलर इंटरवेल्स ताकि जो बच्चा है वो बहुत ज्यादा टायरिंग फील ना करे। उसके बाद पीयर कोऑपरेशन की हमें हमारे एक्सपर्ट ने महत्व के बारे में बताया था, स्पेशली व्हेन अ चाइल्ड इज बीइंग इंटीग्रेटेड और इज बीइंग मेनस्ट्रीम इन अ रेगुलर क्लासरूम। एंड बिसाइड्स दैट लार्ज प्रिंट के बारे में हमारे एक्सपर्ट ने बताया था कि जरूरी है उनके लिए कि हम उन्हें ऐसा मटीरियल प्रोवाइड करें या ऐसी बुक्स प्रोवाइड करें जिसमें लार्ज प्रिंटेबल फॉर्म्स में हो एंड इफ इट इज नॉट दैट पॉसिबल देन मे बी मैग्नीफाइंग ग्लास कैन बी प्रोवाइडेड टू देम ताकि उनके लिए रीडिंग की जो प्रोसीजर है वो आसान हो सके। सो आफ्टर टीचिंग टेक्निक्स मैम what's the next that you're going to share with our viewers? I think a very brief discussion on classroom organization will be helpful for all of us because whenever you have a child with low vision in your classroom you need to consider a few facts. One is the physical environment of the class. This child may require a sitting arrangement near the board or it could be so that the general decor of the classroom, as I have told you just now about the lighting, the child may require more light, then he may be made to sit near the window. Or aisa bhi ho sakta hai ki usko light se zyada light se pareshani hai. तब हम लोगों को ऐसा भी करने की जरूरत पड़ सकती है कि भाई जिस खिड़की के पास या जहां वो बैठता है वहां खिड़की में हम एक पर्दा लगा दे ताकि उसके आंख में ज्यादा धूप या रोशनी ना आए। फिर स्टोरेज एरिया भी क्लासरूम में एक निर्धारित उसके लिए होना चाहिए जहां वो अपना सामान रखे और दिक्कत ना हो। और क्लास में जो विजुअल डिस्प्लेज हो, विजुअल डिस्प्लेज माने किसी भी क्लासरूम में आप देखेंगे बहुत सारे चार्ट या कोई चीज लगे होते हैं, वो चीज लगाते समय हम लोग को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। इट शुड बी एट द आई लेवल ऑफ द चाइल्ड और ऐसे जगह पे भी हो जहां से वो क्या
मतलब उसके ऊपर प्रॉपर लाइट आए ताकि वो उस चीज को देख सके। आई लेवल बोलने की मेरे यहाँ पर ये तात्पर्य था, अगर आप मान लीजिए बच्चा आपका तीसरी क्लास का है और आपने उसका जो चार्ट लगाया क्लासरूम में इतनी ऊंचाई पे टांग दिया है, तो उस ऊंचाई की वजह से क्या हुआ, उसकी आंख से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस बढ़ गया, तो क्लोज से वो देख सकता है। उतनी ऊंचाई पे अगर आप रख दिए हैं तो डिस्टेंस बढ़ जाने की वजह से वो इस चीज को पढ़ नहीं पाएगा या देख नहीं पाएगा। या विजुअल डिस्प्लेस को आपने बहुत पास लगा दी चार्ट्स, तो क्या हो सकता है कई बार विजुअल क्लटर हो जाता है, इतने सारे चीजें इतने सारे चार्ट्स और डायग्राम्स इकट्ठा रखा है, उस बच्चे को वो दिखाई नहीं देता है। तो ये थोड़ी बहुत चीजें अगर हम ध्यान रखें क्लासरूम में अबाउट द फिजिकल अरेंजमेंट, आई थिंक दैट विल हेल्प अ लो विजन चाइल्ड। लाइटिंग आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, एंड देन द लर्निंग मटेरियल एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट लार्ज प्रिंट बुक्स आर रिक्वायर्ड, देन रूल्ड एंड स्क्वायर्ड पेपर्स। हम लोग मार्केट से भी, आप ज्यादा घबराने की हमें जरूरत नहीं है कि अरे क्लास में एक लो विजन बच्चा आ जाएगा तो हम क्या करेंगे। जो नॉर्मली रूल्ड पेपर्स हैं उसमें हम लोग देखेंगे उसकी कई बार जो लाइंस होती हैं बड़ी फेंट है, उसी के ऊपर अगर हम मोटे कलम से चला दे तो वो लाइन थोड़ा सा मोटा हो जाएगा, जिसके अंदर से एक लो विजन बच्चा आराम से लिख सकेगा। लिखने के लिए बहुत बार ये एडवाइस किया जाता है, सबके साथ एक जैसा जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी सफेद कागज के ऊपर अगर आप काले फिल्ट पेन से लिखे या स्केच पेन से लिखे थोड़ा मोटा भी हो जाता है, उस बच्चे को अपना हैंडराइटिंग पढ़ने में भी आसानी होती है। इसके अतिरिक्त हर बच्चे की अपनी जरूरत के हिसाब से हमें डॉक्टर की सलाह लेते हुए उसे ऑप्टिकल डिवाइसेस भी दिलाना पड़ता है। ऑप्टिकल डिवाइसेस सबके साथ एक जैसा जरूरी है ऐसा भी नहीं है, डॉक्टर्स बताते हैं उसको मैग्नीफायर चाहिए या उसको स्पेक्टेकल्स की जरूरत है, वो हैंडल मैग्नीफायर लेगा या स्टैंड मैग्नीफायर लेगा, डिपेंडिंग ऑन द एज एंड द रिक्वायरमेंट ऑफ द लो विजन पर्सन दिस कुड बी डिसाइडेड ऑन। हर तरह की ऑप्टिकल डिवाइसेस की अपनी अपनी सुविधाएं भी हैं, अपनी अपनी सीमाएं भी हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए एक एक बच्चे के साथ ट्रेनिंग हमें देना पड़ता है। उसके अतिरिक्त कुछ नॉन ऑप्टिकल डिवाइसेस हैं जो अगर हम लोग क्लास में अगर प्रोवाइड करेंगे उससे भी बच्चे को काफी फायदा हो जाएगा। जैसे नॉन ऑप्टिकल डिवाइसेस में अभी हमने आपको लार्ज प्रिंट मटेरियल फेल्ट पेन की बात की, उसी तरह से रीडिंग स्टैंड होता है, राइटिंग के लिए फ्रेम्स होती हैं जिसके जिस फ्रेम के में उतना ही हिस्सा कटा होगा जिसके बीच से बच्चा लिख सके। इसके अतिरिक्त एक चीज होता है जिसको वी कॉल एज टाइपोस्कोप। टाइपोस्कोप में भी उसकी एक सरल सा इंग्लिश है रीडिंग विंडो, एक लाइन कटा होगा जिसको आप पेज जिस पेज के ऊपर रख के आपको पढ़ना है। कई बार लो विजन बच्चे का क्या होता है एक लाइन के साथ दूसरा लाइन जंबल्ड अप हो जाता है, अगर आप उसके ऊपर रख के पढ़ेंगे तो यू कैन रीड वन लाइन एट अ टाइम। हम डिवाइसेस लाइक टेलर फ्रेम, सो आई मीन टेलर फ्रेम इज ऑल्सो समथिंग दैट कम्स अंडर द नॉन ऑप्टिकल डिवाइसेस। टेलर फ्रेम इज अ मैथमेटिकल डिवाइस, इट्स यूज फॉर द टोटली ब्लाइंड पीपल टू डू मैथमेटिक्स, दे डू द मैथमेटिकल कैलकुलेशन ऑन अ टेलर फ्रेम। इफ अ लो विजन चाइल्ड कैनॉट रीड और राइट प्रिंट देन ही मे बी टॉट टू डू द मैथमेटिकल कैलकुलेशन ऑन अ टेलर फ्रेम। टेलर फ्रेम डज नॉट कम अंडर नॉन ऑप्टिकल डिवाइस, इट इज ऑल टूगेदर अ डिफरेंट थिंग, इट्स इक्विपमेंट यूज फॉर विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स। So that was about the classroom management that our expert just told us. जैसे कि physical जो arrangement की हमें हमारे expert ने बताया था, physical arrangement में हम sitting का बहुत ज़्यादा ध्यान रख सकते हैं कि if a child is suffering from low vision then it will be preferable अगर हम उस बच्चे को जो है वो आगे की seats पे बिठाएं ताकि it will become clear for him to see whatever is there on the blackboard या फिर जो भी teacher instructions उन्हें दे रही हैं, it will become clearer for him to understand what exactly is going in the classroom. Then visual displays is something which is really important. जैसे कि हमें हमारे expert ने example दिया था कि किसी भी तरह का अगर visual stimulus बच्चे को provide किया जा रहा है in form of a chart or a model or something like that, then it's very important कि वो बच्चे की एक proper reach में हो, बहुत ज़्यादा ऊपर या नीचे ना हो as per the height, ताकि बच्चे को आसानी
रहे उस विजुअल स्टिमुलस को देखने के लिए. देन लाइटिंग इज ऑफ कोर्स वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर दैट हैज टू बी कंसिडर्ड इन आवर माइंड व्हेन वी डीलिंग विद द पर्सन हु सफरिंग फ्रॉम लो विजन. देन मटेरियल की जब हमने बात की तो लार्ज प्रिंट मटेरियल, जिसके बारे में पहले भी हम एक बार डिस्कस कर चुके हैं. देन राइटिंग फ्रेम्स इज अगेन समथिंग दैट कैन बी प्रोवाइडेड टू द चाइल्ड. देन राइटिंग विद अ थिक फेल्ट पेन, स्केच पेन और मे बी अ मार्कर विल बी रियली बेनिफिशियल फॉर अ चाइल्ड हु सफरिंग फ्रॉम लो विजन. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, हमने लो विजन डिवाइसेस के बारे में बात की थी, जिसमें ऑप्टिकल और नॉन ऑप्टिकल के डिवाइसेस के बारे में हमें हमारे एक्सपर्ट ने बताया था. सो दैट वॉज ऑल अबाउट द क्लासरूम अरेंजमेंट. सो आफ्टर क्लासरूम अरेंजमेंट, व्हाट्स द नेक्स्ट थिंग दैट यू वुड लाइक टू शेयर? एक्चुअली अ लॉट ऑफ क्वेश्चन दैट वी रिसीव फ्रॉम मेनी ऑफ द पेरेंट्स और द जनरल क्लासरूम टीचर्स इज रिगार्डिंग रीडिंग एंड राइटिंग. Whether this child will be able to read print or will be able to write print is always a challenge for a regular classroom teacher. So for them, I would like to give a few tips, how certain general guidelines, how to read, how to teach reading and writing, basically print reading and writing to a visually, to a low vision child. The very first requirement is, as I have told you, visual clutter will definitely have a disadvantage for this child. Is wajah se hame kya karna hai, jab kabhi bhi hum koi cheez unko likhne ke liye de ya padhne ke liye de, letters and words should be properly spaced, avoiding too much closeness or separation. बहुत पास पास भी मत लिखो, इतना दूर भी ना लिखो कि एप्पल का ए कहीं है, पी अगला पी कहीं और दूर चला गया है. देन ऑल्सो ही विल रीड इट रॉन्गली. इन इंग्लिश अवॉइड फ्लैशी कर्सिव राइटिंग. इन हिंदी और इन अदर इंडियन लैंग्वेजेस जो हम लोग मात्रा लगाते हैं, जो अनुस्वार आदि लगाते हैं, नीड टू बी पुट क्वाइट डिस्टिंक्टली. पंक्चुएशन शुड बी यूज, क्योंकि बिना पंक्चुएशन के एक बार पढ़ने की आदत बन जाए तो रीडिंग विल बी फॉल्टी. एंड एनकरेज द चिल्ड्रन हु रीड स्लोली टू स्पॉट द की वर्ड्स एंड फ्रेजेस इन सेंटेंसेस. हम सभी लोगों ने देखा है कि जब हम बहुत तेजी से पढ़ने लगते हैं तो स्पीड बढ़ाने के लिए कई बार हम लोग कुछ की वर्ड को स्पॉट कर लेते हैं और उसी के बेसिस पर जल्दी से आगे फिर पढ़ना शुरू कर देते हैं. इस तरह से और भी कुछ हमारे पास जरूरी बातें हैं टू प्रमोट रीडिंग. जो भी लाइंस हैं एंड कर्व्स हैं, एनकरेज द चिल्ड्रन टू नोट डिफरेंट लाइंस एंड कर्व्स इन द लेटर्स. जैसे मान लीजिए अगर हमें ए लिखना सिखाना, ए पढ़ना सिखाना है और उसके बाद हमें वी बताना है, एम बताना है, एन बताना है, सभी में लाइन है बट देर इज अ डिफरेंट डायरेक्शंस टू दिस. Ask them to point similarities and differences. Introduce letters and words using flashcards. Make worksheets in which the child can match similar letters and words. Give exercises of circling the letters similar to those used in the words. आपने मान लीजिए लिख दिया है कमल और आपने एक कार्ड के ऊपर ल भी लिखा है. अब वो कमल में से उसको ल को सर्कल करना है. इसी तरह से आपने कमल दिया है, अमल दिया है, बहुत सारे जल, नल, बहुत सारे वर्ड्स आपने ऐसे बनाए हैं जिसमें से उसको ही हैज टू आइडेंटिफाई ल. और कई बार अगर किया धीरे धीरे ही विल बी एबल टू पिक इट अप. Okay, so these were the few activities that can be used to promote or that can be used to enhance the reading skills in our children who are suffering from the low vision. So coming back to the reading, what are the few other tips that you would like to share? There are many activities which we can do with with any young child. Whatever we do in the preparatory classes, we can do that same kind of activities with a child with low vision. And the innovative teacher can think of many ways. Mm-hmm. But then basically what we normally do is we can take pictures of objects and along with that we can give them the words. The child needs to match the word with the pictures, or we can just narrate a story and then show them the different pictures and ask them to sequence those pictures and maybe the key words they have to put, like agar lomri ki kahani bataye hain
एक कागज पे हमने लोमड़ी वर्ड भी लिखा, लोमड़ी का चित्र भी बनाया है और उसको बोला कि भाई लोमड़ी के नीचे लोमड़ी को आइडेंटिफाई करो और उसके नीचे आप लोमड़ी शब्द को भी रखो. इस तरह से इट बिकम्स ए इंटरेस्टिंग एक्टिविटी ऑफ द फॉर द चाइल्ड एंड एट द सेम टाइम ही पिक्स अप रीडिंग. और कई बार ये बहुत अच्छा पाया गया है जब हम रीडिंग इम्प्रूव करना चाहते हैं तब अगर हम लोग क्लासरूम में कोरल रीडिंग, जो बच्चा बहुत अच्छा रीडिंग पढ़ता है ऐसे ग्रुप में रीडिंग पढ़ने के लिए प्रैक्टिस दे, या टीचर ने एक बार मॉडल रीडिंग किया उसके बाद इस बच्चे से बोला कि यू डू द इमिटेटिव रीडिंग नाउ, तो उससे काफी बच्चा क्या करता है, मोटिवेटेड होता है और रीड करने के लिए कोशिश करता है. इसमें थोड़ी सी हम लोगों को कई बार सावधानी ये रखनी पड़ती है कि क्लास के बाकी बच्चों को ये समझाना पड़ता है कि ये बच्चा तुम्हारे तरह उतनी गति से कई बार नहीं पढ़ पाएंगे, कई बार उसकी आंखों की दृष्टि की वजह से वर्ड्स थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, इस बात के लिए आप इसकी मजाक मत उड़ाइए. कई बार हम लोगों ने ये ट्राई करके देखे हैं कि इफ यू गिव द अदर चिल्ड्रेन अ सिमुलेशन एक्टिविटी टू मेक देम अंडरस्टैंड विद व्हाट आर द डिफरेंट आई कंडीशंस आर, दे हैव बिकम मच मोर अंडरस्टैंडिंग एट अ लेटर स्टेज टू अप्रिशिएट व्हाई हिज फ्रेंड इज नॉट बीइंग एबल टू रीड एट द सेम स्पीड एज ही और शी कैन डू. So these are certain things we can follow when we encourage reading for this child. तो जैसे कि यहाँ आपने peer cooperation की बात बताई, so I think then again it comes the same thing that the peers also and as well as us as the professional or the regular teacher, we also do have a major role to play. Yeah, actually no child can be treated in isolation and moreover when we are promoting inclusion, it is all the more required that the children with disability should not be ridiculed at or others should be able to appreciate the kind of difficulty this particular child is facing. Because it is very, very easy to misunderstand a low vision child. क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है, अगर मान लीजिए उसका visual acuity ठीक है और उसका visual field बड़ा narrow है, तो ऐसा है कि दूर से तो बहुत कुछ देख रहा है, तो बाकी साथी लोग बोल देते हैं कि अरे उसको तो सब दिखाई देता है, अरे ये ऐसे ही बनता है कि उसको दिखाई नहीं देता है. लेकिन जब आप देखने चल रहा है और साइड से एक कोई चीज आ गया है, सिंस हिज विजुअल फील्ड इज रेस्ट्रिक्टेड, उसको टक्कर लग गया या उसको चोट लग गया, तो ये जो छोटी मोटी जो बातें हैं इसको कई बार क्लास के दूसरे साथी नहीं समझ पाते. उनको लगता है इसको दिखाई देता है, कभी लगता है इसको पूरा दिखाई देता है, कभी लगता है बिल्कुल नहीं दिखाई देता है. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट द सेंसिटाइजेशन ऑफ पीयर्स एज वेल एज ऑफ द पेरेंट्स एंड अदर टीचर्स आर वेरी मच रिक्वायर्ड. क्योंकि कई बार हम लोग जैसे टीचर्स ट्रेनिंग सेंटर में कई केसेस देखे हैं, जो पहले जमाने के स्टूडेंट है, एक लड़की ने एक बार बताई थी, चौथी क्लास तक उसको हर बार बहुत पुअर मार्क्स मिलता था और टीचर जी को लगता था वो जानबूझ के ब्लैक बोर्ड से नहीं उतारती हैं, वो पढ़ सकती हैं फिर भी वो नहीं पढ़ती हैं, माँ बाप को लगता था वो पढ़ना नहीं चाहती हैं. एंड इट वॉज फॉर हर बेनिफिट वन शी कुड गेट वन टीचर हु कुड रियली अंडरस्टैंड हर प्रॉब्लम एंड रेफर्ड हर टू आई डॉक्टर. उस समय पता चला कि हाँ जी उसके विजन में, मतलब हर विजन इज लिमिटेड, शी हैज ओनली रेसिडुअल विजन. और तब जाके लोगों ने उसकी जरूरतों को समझा और धीरे धीरे उसके पास इतना विजन नहीं था कि जो प्रिंट पढ़ पाए, उसको ब्रेल भी सिखाया गया. एंड व्हेन शी केम टू अस टू बिकम अ टीचर शी वाज क्वाइट ऑल राइट, शी डिडंट हैव दैट काइंड ऑफ प्रॉब्लम व्हिच शी फेस्ड अर्लियर इन हर लाइफ. एंड इट वॉज ऑल बिकॉज ऑफ द अदर पीपल नॉट बींग एबल टू अंडरस्टैंड एंड अप्रिशिएट द लिमिटेशन ऑफ हर विजन. तो जैसा कि हमें हमारे एक्सपर्ट ने बताया कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर नॉट ओनली द प्रोफेशनल्स और द अदर एजुकेटर्स और थेरेपिस्ट और अदर प्रोफेशनल्स हु आर वर्किंग इन द फील्ड ऑफ द रिहैबिलिटेशन, बट अदर मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी आल्सो एज द लेमैन टू बिकम मोर ऑफ सेंसिटिव टुवर्ड्स द नीड ऑफ दीज स्पेशल किड्स हु हैव देयर रिस्पेक्टिव स्पेशल नीड्स. मैम, जैसे कि आपने अभी रेजिडुअल विजन के बारे में हमें बताया या जो आपने फील्ड के बारे में बताया कि जो उनका जो देखने की जो एक लिमिटेड फील्ड होती है, सो डज इट वैरी इन एवरी चाइल्ड हु सफरिंग फ्रॉम लो विजन? एवरी चाइल्ड विद लो विजन इज यूनिक, ये हमें सबसे पहले समझ के चलना है. अगर बच्चे की रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा के कारण विजन कम है,
तो वहां प्रोबेबिलिटी है कि उसका विजुअल फील्ड में रेस्ट्रिक्शन होगा. ग्लॉकोमा की वजह से है तो विजुअल फील्ड रेस्ट्रिक्शन होगी. लेकिन अगर बच्चे की मायोपिया है, हाइपरोपिया के कारण किसी का लो विजन कंडीशन है, उन लोगों के लिए इट इज मोर ऑफ विजुअल एक्विटी प्रॉब्लम, नॉट ऑफ अ फील्ड प्रॉब्लम. एंड देन देर आर प्रॉब्लम्स विच आर ऑक्यूलोमोटर प्रॉब्लम्स, तरह तरह की मसल कंट्रोल की वजह से हो सकता है. किसी किसी बच्चे की अगर ब्रेन की फंक्शनिंग की वजह से प्रॉब्लम है, वहां पर यह समस्या आ सकती है, उनकी प्रोसेसिंग में दिक्कत है. कॉर्टिकल विजुअल इम्पेयरमेंट में देख तो रहा है लेकिन उस चीज को वो प्रोसेस नहीं कर पा रहा है. तो कोई भी एक प्रिस्क्रिप्शन, कोई भी एक बात सब बच्चे के लिए लागू नहीं होता है. इसीलिए मैं आपको सबसे पहले बताई थी कि प्रॉपर असेसमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. जब आपने सही तरह से शुरू में असेस कर लिया है तभी आप जाके आगे उसके लिए कुछ डिसाइड कर सकते हैं. और दूसरी बात ये भी हो जाता है कि असेसमेंट एक बार हो गया और बात खत्म हो गई वो भी नहीं है. इनको इनके लिए एक रेगुलर बेसिस पे टाइम टू टाइम आई चेकअप कराना भी जरूरत है. क्योंकि विद मेनी चिल्ड्रन इट द कंडीशन कुड बी सो दैट द प्रोग्नोसिस इज पुअर. लेटर ऑन ही मे रिटेन द विजन व्हाट ही हैज टुडे और ही मे नॉट रिटेन दैट विजन. हमारे सामने ही हमने बच्चों को देखा है जो बच्चा कुछ उम्र तक लिख पढ़ लेता था प्रिंट और धीरे धीरे उसका विजन ऐसा हो गया कि वो बिल्कुल ही प्रिंट अब कर नहीं पा रहा है. सो डिपेंडिंग ऑन द आई कंडीशन फॉर विच द पर्सन इज हैविंग रेसिडुअल विजन हैज टू बी थॉरली अंडरस्टूड सो दैट वी कैन थिंक ऑफ अ प्रॉपर आई पी फॉर दिस पर्टिकुलर चाइल्ड. ओके, सो फॉर द प्रॉपर प्लानिंग एंड द एंड इट्स इम्प्लीमेंटेशन, सो द राइट डायग्नोसिस एंड द प्रोग्नोसिस ऑफ द चाइल्ड इज इक्वली इम्पॉर्टेंट. तो यहाँ पे जो हमारे आई स्पेशलिस्ट हैं या जो डॉक्टर्स हैं उनका भी मेजर रोल प्ले होता है ताकि बच्चे का जो डायग्नोसिस है वो एक करेक्ट हो सके, ताकि आगे की जो प्लानिंग है या जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी दैट कुड बी डन इन द राइट मैनर. हम ये हमारा डिस्कशन हमारे एक्सपर्ट के साथ जारी रखेंगे छोटे से ब्रेक के बाद. कहीं मत जाइए, वील बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक. The state of knowledge exists. The will, the capacity, and method are usually the problem. मानसिक मंदता एक ऐसी विकलांगता है जो 18 वर्ष की आयु से पूर्व कभी भी हो सकती है, जिसमें व्यवहार अनुकूलता में कमी एवं बुद्धि क्षमता
70% से कम होती है। Alone we can do so little. Together we can do so much. भारतीय पुनर्वास परिषद द्वारा देश भर में पंजीकृत केंद्र इस बात को प्रमाणित करते हैं। NIMH प्रादेशिक केंद्र नई दिल्ली एक ऐसा ही केंद्र है जहां छात्रों को प्रशिक्षण दिया जाता है। जिसके उपरांत वे मंदबुद्धि बच्चों की सेवा में नियुक्त होते हैं। क्लासरूम टीचिंग, ग्रुप टीचिंग एवं भारतीय पुनर्वास परिषद के नव शिखर चैनल पर प्रसारित टेलीकॉन्फ्रेंसेस द्वारा संबंधित विषयों पर विस्तार पूर्वक ज्ञान दिया जाता है। मेडिकल, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, फिजियोथेरेपी, स्पीच थेरेपी, साइकोलॉजी और स्पेशल एजुकेशन जैसे क्षेत्रों में छात्रों को प्रशिक्षित किया जाता है। प्रयोगात्मक अनुभव एवं अभ्यास के लिए टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम के उपरांत छात्रों को मंदबुद्धि बच्चों के साथ कक्षाओं में नियुक्त किया जाता है और इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान का भी आधार बनाया जाता है, जिससे वे संपूर्ण शिक्षा एवं चिकित्सा शैली को समझ सकें। इस पूरे प्रशिक्षण कार्यक्रम के दौरान विद्यार्थी जर्नल्स, न्यूज़लेटर्स, पीरियोडिकल्स, चार्ट्स, मॉडल्स, कंप्यूटर ट्रेनिंग एवं टेक्स्ट बुक्स का उपयोग कर सकते हैं। कहते हैं, कीप योर फेस टू द सनशाइन एंड यू कैन नॉट सी द शेडो। इसी बात को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों को सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थाओं में नियुक्त किया जाता है, जहां वे मंदबुद्धि बच्चों के लिए निरीक्षण, प्रशिक्षण एवं अनुसंधान का दायित्व संभालते हैं और इसके पश्चात ये विद्यार्थी इस प्रशिक्षण का उपयोग मंदबुद्धि बच्चों के सामाजिक एवं शैक्षणिक उत्थान एवं विकास में करते हैं और एक लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते हैं। और फिर लक्ष्य कितना ही दूर हो, फासला नजरों का धोखा भी तो हो सकता है, वो मिले या ना मिले हाथ बढ़ाकर देखो। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम रीडिंग स्किल्स के बारे में बात कर रहे थे। जैसा कि मैम आपने हमें बताया कि मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स दे डू एम्फसाइज ऑन द रीडिंग एंड द राइटिंग स्किल, सो यू जस्ट सजेस्टेड कि व्हाट आर द डिफरेंट वेज दैट कुड बी यूज्ड व्हेन वी आर डीलिंग विद अ पर्सन हु सफरिंग फ्रॉम लो विजन। सो व्हेन इट कम्स टू द राइटिंग, सो राइटिंग एरिया में आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे? राइटिंग के लिए भी हम लोगों को शुरू से ही ध्यान देना है और उसके लिए कुछ बातें जैसे मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि बोल्ड फेल्ट पेन या स्केच पेन हम लोग यूज कर सकते हैं। ऐसा पेपर लेना चाहिए जिस पे ग्लेयर ना हो। और जैसे किसी भी बच्चे के साथ अगर हम याद करें हम लोगों ने कैसे लिखना सीखे थे, तो आवर टीचर और आवर मे बी द मदर यूज टू राइट समथिंग एंड वी यूज टू कॉपी। तो इस तरह के काम हम इस बच्चे के साथ भी करेंगे, अर्थात इसको भी हम थिक वाइड बोल्ड एंड ब्राइट लाइंस बना के देंगे जिसके ऊपर वो तो या कलम फेरे या उसको नीचे लाइन में कॉपी करते जाए या उसकी स्ट्रोक्स को हाथ से चला के भी हमको अगर दिखा सकता है कि यस आई अंडरस्टैंड हाउ इट इज रिटन, तो हम लोगों के लिए इनफ इंडिकेशन हो जाता है कि ही इज बीइंग एबल टू फॉलो द लाइंस।
इसके अलावा हम लोग कलरिंग एक्टिविटी जैसे किसी भी छोटे बच्चे को देते हैं कि डायग्राम दिया है उसके अंदर पिक्चर के अंदर हमने बोला कलर करो उसको ट्रेस करो. दीज आर ऑल प्री रिक्विजिट स्किल्स फॉर स्टार्टिंग राइटिंग इन अ बिग वे. और जो भी स्ट्रोक्स होता है चाहे इंग्लिश के हो चाहे अगर आप कोई भी मातृभाषा उनके बच्चे के जो कुछ भी हो या हिंदी हो वो सिखाना चाहते हैं उन स्ट्रोक्स की बहुत अच्छे से इनको प्रैक्टिस देना है. और एक चीज जो हमें लगता है बहुत बार हम लोग एक बात पे ध्यान नहीं देते हैं कि बच्चा शुरू में ही सही तरह से कलम पकड़ना सीखे. कई बार हमने देखा है कि बच्चा लो विजन बच्चा दूसरों को देख के नकल करके पकड़ना तो नहीं सीख पाया और हमने भी कभी उसको नहीं बताया कि हाउ ही हैज टू होल्ड द पेन प्रॉपरली टू बिगिन राइटिंग. ये सारी छोटी छोटी चीजों पे अगर हम लोग ध्यान दे तो हम लोग उनको लिखना सिखाना सिखा सकते हैं. और इसके अलावा अगर हम लोग राइटिंग फ्रेम का यूज करें राइटिंग फ्रेम में क्या होता है लाइंस बड़े अलग से बने हुए होते हैं जिसके अंदर से बच्चा लिखेगा तो लाइन एक के ऊपर दूसरा चढ़ने की संभावना नहीं रहती है. तो इस तरह से हम लोग इनके राइटिंग के लिए प्रैक्टिस दे सकते हैं. So you think, ma'am, that while we're doing these writing skills with our children, imitation is something that is important? He should be able to imitate whatever has been written. उसके लिए दो चीजें चाहिए. एक तो उसको दिखाई देना चाहिए, उसको पढ़ना आना चाहिए, समझ में आना चाहिए कि क्या लिखा है, और उसको देखते हुए वो नीचे उस चीज को कॉपी करे. तो कॉपी करने का ट्रेस करने की स्किल जो है ये उनमें होना चाहिए. Okay, so these were the few tips that our expert just told us about the various writing skills that our special children have. Now, coming to the integration, you know, that is being much talked about topic these days. What are the various ways or what are the different suggestions that you would like to share with the viewers when it comes to the integration of our children's special needs? मैं इससे पहले भी आप लोगों को एक बार इंक्लूसिव क्लासरूम के बारे में बताई हूँ. आपको लग सकता है बार बार मैं एक ही चीज को क्यों दोहरा रही हूँ. मेरे माइंड में ये चीज है हम लोग सबसे पहले इन बच्चों को एज नॉर्मल एज पॉसिबल बच्चे की तरह एक्सेप्ट करें और वो चीज अगर एक्सेप्ट करते हैं तो हम मान के चले कि बच्चे आएंगे हमारे क्लास में. इस तरह के बहुत सारे बच्चे हम लोगों को स्कूल में मिलेगा और उनके साथ हमें काम करना है. तो जो कुछ मैंने अभी तक बोला है उसको मैं एक बार फिर से थोड़े सा आपके सामने दोबारा रिपीट करना चाहूंगी. जैसे एक बहुत सिंपल सी बात है, आप लोग देखेंगे बहुत सारे स्कूलों में जो ब्लैक बोर्ड होता है दिन पे दिन यूज होते होते वो ब्लैक से ग्रे होते होते एक तरह से व्हाइट बोर्ड बन जाता है और उसके ऊपर जब आप चौक से लिखते हैं तो क्या होता है वो दिखाई नहीं पड़ता है. तो बहुत सारे रूरल एरियाज में हम लोगों के पास तो अभी कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन की भी फैसिलिटीज नहीं है या कि हम व्हाइट बोर्ड भी नहीं यूज करते तो ब्लैक बोर्ड ही यूज करते हैं. अगर हम ब्लैक बोर्ड यूज कर रहे हैं तो हमारी सजेशन इसमें ये होगा पेंट द ब्लैक बोर्ड एज ऑफन एज इट इज रिक्वायर्ड. उसको व्हाइट मत बन जाने दीजिए. एक सिंपल सी चीज है जो हम कर सकते हैं. और जब हम लिख रहे हैं व्हाइट के ऊपर हम लोगों को ब्लैक से और ब्लैक के सर्फेस पे अगर लिख रहे हैं तो व्हाइट से लिखना चाहिए. दैट गिव्स अ बेटर कंट्रास्ट. कंट्रास्ट व्हेन वी आर टॉकिंग ऑफ अ लो विजन चाइल्ड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ये हम सभी लोग समझते हैं. जब हम लोग ड्रेसअप करते हैं तब जैसे हम लोग कंट्रास्ट को समझ जाते हैं किसके साथ कौन सा चीज खिलेगा कौन सा चीज अच्छा लगेगा. ठीक उसी तरह से किस सरफेस के ऊपर कौन सा चीज रख के हम बच्चे को देखने के देंगे ताकि उसे ज्यादा अच्छे से दिखाई दे ये चीज कोई भी टीचर सामान्य सावधानी रखने से ही समझ सकते हैं. और क्या कर सकते हैं जब हम उनको लिखने के लिए देते हैं ट्रेस ओवर पिक्चर्स एंड शेप्स विद अ डार्क पेन पुट द ऑब्जेक्ट्स इन गुड लाइट विदाउट ग्लेयर. दीज आर ऑल कॉमन सेंस थिंग्स विच आई हैव ऑलरेडी सेड बट आई रिपीट इट बिकॉज दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दिस मे सीम वेरी सिंपल बट मोस्ट ऑफ द टाइम वी फॉरगेट इट. टीचर शुड अवॉइड स्टैंडिंग अगेंस्ट द विंडो. व्हाई? अगर आप रोशनी को रोक देंगे तो क्या होगा बच्चे के लिए रोशनी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाएगा. सो अवॉइड स्टैंडिंग अगेंस्ट द विंडो. उससे कई बार क्या होगा जो चीज आप दिखा भी रहे हो उसके ऊपर अंधेरा. सो व्हाटएवर यू आर ट्राइंग टू डेमोंस्ट्रेट और शो टू द चाइल्ड विल नॉट बी एबल टू सी इट.
कई छोटी छोटी चीजें हम ये भी बताते हैं, जैसे मान लीजिए खूब ज्यादा प्रिंटेड आपने कपड़ा या साड़ी या कोई ड्रेस पहन रखे हैं और उसके ऊपर आप रखकर कोई चीज दिखाने की कोशिश करते हैं तो आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा कंट्रास्ट अच्छा ना होने की वजह से लो विजन बच्चे को दिखाई नहीं देगा. सो यू हैव टू कीप दिस स्मॉल थिंग्स इन माइंड. ये मैं नहीं कह रही हूं कि आप प्रिंटेड कपड़े ना पहनो, लेकिन इफ यू हैव अ लो विजन चाइल्ड इन योर क्लास एंड यू वॉन्ट टू शो समथिंग वेरी क्लियरली एंड डिस्टिंक्टली टू द चाइल्ड, थिंक अबाउट द बैकग्राउंड. उसके पीछे की जो कंट्रास्ट है, बैकग्राउंड है, उसके बारे में ध्यान रखते हुए चीजें दिखाया जाए. जब आप बोर्ड में लिखेंगे, बोर्ड में लिखते समय भी कई बार कई टीचर्स बहुत छोटे छोटे लिखते हैं, अच्छा तो लगता है देखने में, लेकिन इफ यू हैव अ लो विजन चाइल्ड इन योर क्लासरूम, राइट इन लार्ज प्रिंट. और क्या है, अगर आप थोड़ा बहुत भी बच्चे की विजन विजुअल कंडीशंस को समझते हैं और आपको पता चलता है कि बच्चे का क्या है, टनल विजन है, अर्थात टनल माने एक टनल के बीच में से जैसे हम देखते हैं दोनों साइड का दिखाई नहीं दे रहा, खाली बीच का दिख रहा है, अगर उसका उस तरह का विजन है और आपने ब्लैक बोर्ड में एक किनारे से दूसरे किनारे तक एकदम फैलाकर लिखने लग गए हैं तो उससे क्या होगा, वो बेचारा केवल कौन सा हिस्सा पढ़ पाएगा, बोर्ड की बीच वाले हिस्सा, विच विल नॉट मेक एनी सेंस टू हिम. तो इस समय ये छोटी सी चीजें अगर हम ध्यान रख लें कि हम अपना ब्लैक बोर्ड वर्क को इतना ऑर्गेनाइज कर ले, इस तरह से लिखे ताकि बहुत किनारे ना चला जाए जो कुछ हम लिख रहे हैं बीच में लिख के, इट विल हेल्प अ लो विजन चाइल्ड विद दैट काइंड ऑफ फील्ड प्रॉब्लम. और बाकी किसी के लिए ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दे कैन ऑलरेडी रीड इट वॉट एवर यू हैव रिटन ऑन द ब्लैक बोर्ड. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू रीड अलाउड एज यू राइट, यूज मटीरियल्स विच हैव क्लियर टाइप्स एंड पिक्चर्स. बहुत ज्यादा डिटेल वाली पिक्चर लो विजन बच्चे के लिए फायदे का नहीं होता है. इसके लिए कई बार क्या करना पड़ता है, किताब में जो चित्र है यू मे हैव टू मॉडिफाई इट. कैसे, उसकी बहुत सारे शेड और बहुत सारे चीजों को आपको सिंप्लीफाई करके बेसिक आउटलाइन बना के इस बच्चे को देना पड़ सकता है सो दैट ही कैन मेक सम सेंस आउट ऑफ दैट पिक्चर. एंड आई थिंक व्हाइल यू मेक दिस पिक्चर वी शुड ऑलवेज ट्राई कि जो डिस्ट्रैक्शंस हों वो कम हों. नॉट ओनली इन मेकिंग द पिक्चर, आपने बहुत सही बात बताया, डिस्ट्रैक्शन की रही बात तो जब हम दिखाते भी हैं वी वुड लाइक टू शो इट वन ऑब्जेक्ट एट अ टाइम. बहुत सारी चीजें आपने टेबल के ऊपर रख दिया और इस लो विजन बच्चे से कह रहे सारे सब कुछ आप देख लो एक बार में, इट बिकम्स अ डिस्ट्रैक्शन फॉर द चाइल्ड क्योंकि उसको कोई भी चीज फिर क्लियरली नहीं समझ में आएगा. और टाइम आपको अधिक देना है और कोई भी काम आप करें, अगर मान लीजिए उसको ज्यादा टाइम लगता है इसलिए आपने बोला कि छोड़ो छोड़ो तुमको देख के करने की जरूरत नहीं, कोई तुम्हारे लिए लिख देगा, दैट मीन्स यू आर नॉट एनकरेजिंग द चाइल्ड टू यूज हिज विजन एज मच एज पॉसिबल. वी नीड टू एनकरेज द चाइल्ड टू यूज हिज विजन इन विच एवर वे ही इज कंफर्टेबल एंड शोज हिज इंटरेस्ट टू यूज द विजन. ओके, सो दैट वर द फ्यू टिप्स फ्रॉम एन एक्सपर्ट, स्पेशली व्हेन अ चाइल्ड इज बीइंग इंटीग्रेटेड इनटू अ मेन स्ट्रीम क्लास की जब हम बात करते हैं. मैं एक बार फिर हमारे दर्शकों को याद दिला दूं कि आप चाहें तो हमारे एक्सपर्ट से किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछ सकते हैं, आप चाहें तो हमारे आरसीएस स्टूडियोज पे कॉल कर सकते हैं. आर टोल फ्री नंबर इज 1800112008, हमारा लैंडलाइन नंबर है 2651613 और हमारा फैक्स नंबर है 2651609. तो मैम जैसे अभी आपने हमें बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप्स दिए जब हम किसी भी बच्चे को जो है वो मेन स्ट्रीम में इंटीग्रेट कर देते हैं या मेन स्ट्रीम कर देते हैं, सो दैट वाज ऑल अबाउट कि क्लासरूम अरेंजमेंट किस प्रकार का होना चाहिए या फिर जो टीचिंग टेक्निक्स हैं, जो टीचिंग टिप्स हैं वो आपने हमें दी. नाउ व्हेन इट कम्स टू द रेगुलर क्लासरूम टीचर हु इज देयर इन द क्लास और when it comes to a special educator who is dealing with the children with the low vision, so what would you like to suggest for them in this aspect? dekhiye abhi tak aap log aapko maine jo kuch bhi bataya hai wo keval regular classroom ke general teacher ke liye zaruri hai, aisa nahi hai. These are the basic tips which any teacher whoever is working with the child with low vision can use it. और इसकी सबसे ज्यादा जो मेरे समझ में फायदा है वो ये है कि आपको बहुत कुछ अलग से नहीं करना है
और इस तरह से जो कुछ आप करेंगे उससे बाकी बच्चों को भी कोई दिक्कत नहीं होगा, ना ही आप क्लासरूम में आपको बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा टाइम और एक्स्ट्रा कुछ चाहिए। आपको केवल एक अंडरस्टैंडिंग की जरूरत है कि इस बच्चे के साथ क्या क्या जरूरत है, जिसको आपके लिए मैंने फिर से एक बार टॉप 10 टिप्स के तरह बोले हैं। अगर आप चाहें इसको गांठ बांध के रखना, अपने दिमाग में बना के रखना, इट इज नॉट ओनली फॉर द लो विशन चाइल्ड, इफ यू आर हैविंग अ टोटली ब्लाइंड चाइल्ड इन द क्लासरूम ऑल्सो, कोई भी विजुअली इम्पेयर्ड बच्चे के टीचर के लिए इन बातों को ध्यान में रखना जरूरी है। क्या क्या बातें हैं फिर से बोलूंगी, आप लोगों को लगेगा रिपीट कर रही हूं, लेकिन यही बहुत सिंपल सी चीजें हैं जिसको अगर हम जीवन में एक बार अपने टीचिंग स्टाइल में उतार लेंगे, क्लासरूम मैनेजमेंट पे रख लेंगे, तो वो हमारे साथ चलेगा। हमें कभी नहीं लगेगा कि ये बच्चा हमारे लिए एक अलग से कोई बोझ है, कोई चैलेंज है, कोई बहुत बड़ी समस्या है। ही विल देन बी जस्ट अ पार्ट ऑफ माय ओन रेगुलर क्लासरूम एंड आई विल बी एज कंफर्टेबल एज आई एम विद एनी अदर चाइल्ड इन माय क्लासरूम। व्हाट आर दोज टिप्स, लेट मी जस्ट अगेन रिपीट इट फॉर यू। रिड्यूस डिस्टेंस बिटवीन स्टूडेंट एंड स्पीकर एज मच एज पॉसिबल। Reduce distracting glare and visual distractions as much as possible. Reduce clutter on classroom floor and provide unobstructed access to door and key classroom spaces. Sit students near chalkboard or overhead projectors or give them the freedom to move close to areas of instruction. Avoid partially open cabinets, storage areas and classroom doors. Fully opened or closed doors are safer. Use auditory cues when referring to object in the classroom and during instructional presentations. When presenting visually dependent materials, verbalize written information, describe pictures and narrate non-verbal sequences in videotapes or movies. Reduce unnecessary noise to help focus on the content of instructional presentations. Keep instructional materials in the same place so students can find them easily and make sure glasses and other aids are functioning properly. इसमें मैं जितनी दो आपको 10 बातें बताई हूं, इसमें कई सारे बातें मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं। अगर आप लोग एक बहुत बेसिक बुनियादी बात को समझ ले कि अगर किसी व्यक्ति में दृष्टि बाधा है, what is the implication of that visual impairment on that person? एक तो सबसे बड़ी बात ये हो जाती है, his range and variety of experiences gets restricted. जब आपको दिखाई नहीं देगा पूरी तरह से या आंशिक रूप से, बहुत सारी चीजों की अनुभव से आप वंचित रह जाते हैं। खास करके अगर मान लीजिए नॉन वर्बल एरिया कम्युनिकेशन के एरिया की बात करूं, तब जेस्चर से बात कर रहे हो, आप इशारे से चीजें बताने की कोशिश करते हो, वो लो विजन या टोटली ब्लाइंड बच्चे के लिए कई बार दिक्कत वाली होती है। लो विजन बच्चा या ब्लाइंड बच्चा आपकी बातें सुनकर ही समझेगा, तो इसलिए जो आपके साथ आपके बच्चे की स्पीकर एंड द लिसनर के बीच में डिस्टेंस थोड़ा कम हो ताकि आपकी बातें उसको स्पष्ट रूप से सुनाई दे। बाकी तो बोर्ड में जो कुछ भी लिखना है, जो भी लिखित सामग्री है, उसको शाब्दिक रूप से बताना जरूरी है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं। एक नई बात शायद मैं पहले बताना भूल गई थी, अगर चित्र वगैरह भी है, बहुत बार चित्र की डिटेल को भी हमें शब्द चित्र के रूप से वर्बली उसको डिस्क्राइब करना पड़ता है, और डिस्क्राइब करते समय शब्दों के प्रयोगों के ऊपर भी हमें ध्यान रखना पड़ता है। जैसे मान लीजिए अगर हमें बच्चे को बताना है एक माउंटेन के बारे में, और पहाड़ के लिए हमने बहुत ऊंचा, खाली बहुत को आप खींचते चले जाए, इट विल नॉट रियली गिव हिम मच ऑफ अ कॉन्सेप्ट। उससे बहुत बेहतर कॉन्सेप्ट दिया जा सकता है व्हेन वी ऑर्गेनाइज फील्ड ट्रिप्स और एक्चुअल एक्सपीरियंस टू द चाइल्ड, और फिर आप मॉडल के सहायता से पहाड़ की चोटी आदि के बारे में बता सकते हैं। बहुत सारी चीजों की साउंड जो होता है, जैसे झरने की आवाज, समुन्द्र की लहरों की आवाज, कई बार हम लोग टेप रिकॉर्डेड वे से भी बच्चे को कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए सुनाते भी हैं। इसके अतिरिक्त जो मैं एक बात आप लोगों को कहना चाह रही हूं, जो हम कई बार एज अ क्लासरूम टीचर भूल जाते हैं, बच्चे को चश्मा तो मिला है, और ऐसे बच्चे को अक्सर आप देखेंगे चश्मे बड़े मोटे मोटे होते हैं। हम में से भी कई सारे बड़े लोग हैं जो चश्मा पहनना ज्यादा पसंद नहीं करते हैं,
यहां वहां चश्मा रख के भूल जाते हैं, चश्मे के ऊपर स्क्रैचेस आ जाती हैं। इन छोटे बच्चों के लिए आप एज अ टीचर और मे बी द पेरेंट्स हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल टू मेक हिम अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस ऑफ वेयरिंग दोज ग्लासेस एंड कीपिंग देम इन अ प्रॉपर वे। हमने कई बार देखा बच्चे के पास चश्मे भी है, सब कुछ भी है, जब हमने वो चश्मे को उठा के देखा वो एक तरह से स्क्रैचेस की वजह से इतना धुंधला हो गया था कि उस चश्मे से बच्चे को देखना नामुमकिन था। तो ये सब छोटी सी चीजें, जैसे वी कैन मेक इट अ रेगुलर हैबिट फॉर द चाइल्ड कि भाई जब कभी भी आप चश्मा पहनो उसको कैसे रखोगे, उसको पोंछ के रखना, उसका शीशा हमेशा साफ रखना। ये सब थोड़ी थोड़ी चीजें एक बार याद दिलाने में कोई हर्ज नहीं है। एक बार बच्चे की याद आदत बन जाए और समझ में आए कि इस चश्मे की वजह से उसको काफी फायदा मिल रहा है देखने में, ही और शी विल बी यूजिंग इट इन अ प्रॉपर वे। सो यू मीन टू से दैट द मेंटेनेंस ऑफ दीज ऑप्टिकल डिवाइसेस आर वेरी इंपॉर्टेंट। ऑफन वी फॉरगेट दैट दिस ऑल्सो रिक्वायर्स अवर अटेंशन एंड वी डोंट रिमेम्बर टू टेल अवर स्टूडेंट्स दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ द स्पेक्टेकल्स। Very often you would find, ask them, where is your spectacle? He will say, मैं तो घर भूल गया, यहाँ छोड़ गया, यहाँ टूट गया। So, if they don't use the proper magnification, then in no way he will be able to read and write, because that is required for him and he is not using it. So, these were the very important 10 tips जो कि हमें हमारी expert ने भी बताया। I think most of the things we've been repeating it again and again, but उसका जो major reason है वो यही है कि these are the only basic principles or these are the only important guidelines that can be used while we are dealing with a person with a special needs, especially when it comes to the person who is suffering from the low vision. Like proper lighting is very important. Then लिखते समय when the teacher is writing something on the blackboard, then it's important for her to not only to write that in a big format, but it's very important for her to convert that thing into the verbalizing also, ताकि बच्चे को जरूरी है कि वो ना ही सिर्फ ब्लैक बोर्ड पे बड़े बड़े चित्र को या बड़े बड़े लेटर्स को देख पाए बल्कि वो सुन भी सके जो टीचर वर्बलाइज करते हुए बता रही है। देन अदर इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि पीयर का कोऑपरेशन जैसे कि मैम ने बताया इज रियली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देन मेंटेनेंस ऑफ द ऑप्टिकल डिवाइसेज इज अगेन समथिंग जो कि हालांकि बहुत ही छोटी सी बात है, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि बच्चे के जो स्पेक्टिकल्स जो हैं या फिर वो जो बाकी एक्सटर्नल सपोर्ट यूज कर रहा है उनकी जो प्रॉपर मेंटेनेंस है वो की जा सके, ताकि बच्चे के जो डे टू डे फंक्शनिंग है उसमें किसी प्रकार की कोई आपत्ति ना आए या फिर उसकी जो स्मूथ फंक्शनिंग है वो रोजाना की वो अच्छे तरीके से गुजर सके। सो आफ्टर दीज इम्पॉर्टेंट टिप्स दैट यू गेव अस मैम अबाउट द क्लासरूम ऑर्गेनाइजेशन फॉर द रेगुलर टीचर और फॉर द स्पेशल एजुकेटर एंड द अदर जनरल प्रिंसिपल्स या जो बाकी इम्पॉर्टेंट टेक्निक्स आपने बताए, उसके बाद वॉट अदर थिंग दैट यू वुड लाइक टू शेयर विद द व्यूअर्स? एक सवाल हमें अक्सर सुनने को मिलता है, दैट इज कई पेरेंट्स या कई टीचर्स दे आर एट अ लॉस टू डिसाइड वेदर माय चाइल्ड विल कंटिन्यू टू लर्न प्रिंट और ही शुड लर्न ब्रेल और ही शुड लर्न बोथ। उन लोगों के लिए, उस तरह की समस्या के लिए मैं आप लोगों के साथ कुछ बातें डिस्कस करना चाहूंगी, जिसमें एक चीज हम लोगों को समझना है, रीडिंग मीडियम के हिसाब से भी हम लो विजन बच्चों को सबको एक ही कैटेगरी में नहीं रख सकते हैं। देयर कुड बी अ चाइल्ड हु इज ब्रेल यूजर एज वेल एज प्रिंट यूजर, दोनों चीजें वो कर रहा है। ऐसा भी बच्चा हो सकता है जो ब्रेल यूज कर रहा है प्राइमरीली क्योंकि उसके पास इतना विजन नहीं है कि प्रिंट कर सके, लेकिन मे बी ही इज यूजिंग प्रिंट फॉर फंक्शनल लिटरेसी। जैसे मान लीजिए कोई साइन बोर्ड में मोटे मोटे कुछ चीजें लिखा है, कहीं डेंजर लिखा हुआ है, कहीं दवाई की डिब्बे के ऊपर कुछ लिखा हुआ है, वो चीज उसको अगर पढ़ना है तो फंक्शनल लिटरेसी के न्यूज़पेपर की हेडलाइन पढ़ना है, इस तरह की चीजों के लिए वो प्रिंट का यूज कर रहा है। बाकी चीजों के लिए हो सकता है ब्रेल का ही यूज करे। ऐसा भी हो सकता है कि कोई बच्चा प्रिंट यूज करेगा, लेकिन कैसा प्रिंट? ना ही विल रीड लार्ज प्रिंट और मे बी नॉर्मल प्रिंट विद लो विजन डिवाइसेस, अर्थात कोई मैग्नीफायर या कोई स्पेक्टेकल उसे मिला है जिसकी सहायता से वो प्रिंट लार्ज प्रिंट पढ़ेगा। कई हमने देखा है लो विजन बच्चे नॉर्मल प्रिंट भी पढ़ लेते हैं, लेकिन उनकी समस्याएं प्रिंट पढ़ने से नहीं और कई सारे एरियाज में होती हैं, जिसके चलते
हम आप उससे ये नहीं कह सकते कि तुम नॉर्मली साइटेड पर्सन हो. और कई बार आपको ऐसा भी बच्चा मिलेगा कि वो जो प्रिंट यूजर है खाली नॉन ऑप्टिकल डिवाइसेस है, जैसे मैं आपको बोल रही हूं, अगर अच्छा लाइट उसे मिल जाए, गुड कंट्रास्ट उसे मिल जाए तो वो प्रिंट पढ़ लेता है. तो इस तरह से हम लोगों को समझना है कि जस्ट बिकॉज द चाइल्ड इज अ लो विजन चाइल्ड हिज रीडिंग एंड रीडिंग मीडियम विल बी द सेम, ऐसा नहीं है. हम लोगों को कुछ मेहनत करना पड़ता है, कुछ समझ रखना पड़ता है टू डिसाइड ऑन वॉट विल बी द प्राइमरी रीडिंग मीडियम फॉर दैट पर्टिकुलर चाइल्ड. तो आप लोगों के साथ में थोड़ा सा ये डिस्कस करना चाहूंगी कि कौन बच्चा प्रिंट रीडर बनेगा, कौन बच्चा ब्रेल रीडर बनेगा. कुछ सामान्य लक्षण है, ऐसा तो मैं नहीं कह सकती हूं दिस इज अ हार्ड एंड फास्ट फॉर्मूला और एनी सच थिंग, लेकिन कुछ लक्षणों के आधार पर हम तय कर सकते हैं कि शायद ये बच्चा आगे जाके प्रिंट पढ़ ले जाए, शायद ये बच्चा प्रिंट पढ़ ही ना पाए, उसको हमें शुरू से ही ब्रेल पर ही ज्यादा बल देना पड़ेगा. मैम जैसे यहाँ हम टर्म बार बार प्रिंट यूजर यूज कर रहे हैं, सो डज इट बेसिकली मीन्स के अ चाइल्ड विल बी एबल टू रीड एनीथिंग व्हिच इज इन द प्रिंटेबल फॉर्म? एनीथिंग व्हिच इज इन द प्रिंटेबल फॉर्म विद और विदाउट लो विजन डिवाइसेस. देयर कुड बी अ चाइल्ड विद नॉन ऑप्टिकल डिवाइसेस विद हेल्प ऑफ कंट्रास्ट एंड कलर एंड मे बी जस्ट इंक्रीज द साइज ऑफ द प्रिंट द चाइल्ड कैन रीड इट. देयर कुड बी सम अदर चाइल्ड who will be requiring a magnifier or any such help to read the print. Okay. So if I go by the characteristics, basic, very basic characteristics, it's a rule of thumb kind of thing. It's not that it is true for everybody. But generally, if I have to decide a person whether he is going to be a print reader, the very first condition is he should have a stable eye condition. ऐसा नहीं है कि आज उसको जितना दिखाई दे रहा है बाद में उसको उतना भी ना दिखाई दे और हम फिर खाली उसको अगर प्रिंट सिखाएंगे तो आगे जाके उसका दिक्कत रहेगा. तो ही हैज टू हैव अ स्टेबल आई कंडीशन. ही हैज टू हैव एन इंटैक्ट सेंट्रल विजुअल फील्ड. सेंट्रल विजुअल फील्ड अगर उसका खराब है और उसको केवल साइड यहां से वहां से दिखाई देगा तो ही विल नॉट बी एबल टू रीड इन अ प्रॉपर वे. एंड ही शोज स्टेडी प्रोग्रेस इन लर्निंग टू यूज विजन. और क्या, फ्री ऑफ एडिशनल डिसेबिलिटीज दैट हैम्पर प्रिंट रीडिंग. कई बार कई एडिशनल डिसेबिलिटीज भी ऐसा हो जाते हैं, लर्निंग डिसेबिलिटी मानो उस बच्चे की है या कुछ और डिसेबिलिटी ऐसा है जिसकी वजह से वो प्रिंट रीड नहीं कर पा रहा है. यूजेस विजन एफिशिएंटली फॉर नियर टास्क. अगर आपको दिख जाता है वो बच्चा कोई भी चीज सामने रखा है उसके ऊपर स्क्रिबल कर रहा है, लिखने का कोशिश कर रहा है, कुछ सुई धागे से काम करने का कोशिश कर रहा है, that means he can perform near task, so he is probably a good candidate to try print reading with. And he shows interest in pictures. These are certain signs to look for in a print reader. And when I am talking of print reader, again print reader amongst the low vision children. Who will be the braille reader then? If I have to talk about them, you will find this child may have some usable विजन बट ही इज मोर इंटरेस्टेड इन टैक्टाइल एक्सप्लोरेशन. कोई भी चीज आप सामने रखते हो तो पहले छूकर देखता है, बाद में आंखों के सामने लाता है. दैट मीन्स ही प्रेफर्स टू टच, ही डजंट हैव सो मच इंटरेस्ट इन लुकिंग. और क्या है, यूजेस द टैक्टाइल सेंस इफेक्टिवली टू आइडेंटिफाई ऑब्जेक्ट्स. उसका टैक्टाइल सेंस भी बहुत अच्छा डेवलप्ड है. उसका आई कंडीशन स्टेबल नहीं है. प्रोग्नोसिस इज पुअर कि कुछ दिनों में हो सकता है उसका इतना दृष्टि भी ना रहे. तो ऐसे बच्चे को आप केबल प्रिंट के ऊपर डिपेंडेंट रखेंगे तो आगे जाके बेचारा पढ़ेगा कैसे. तो उसको आपको ब्रेल सिखाना ही है. शो स्टेडी प्रोग्रेस इन डेवलपिंग टैक्टाइल स्किल्स. जब आप उनके अंदर टैक्टाइल स्किल को सिखाते हैं यू विल फाइंड दैट ही इज प्रोग्रेसिंग इन अ वेरी स्टेडी मैनर एंड डजंट हैव एनी एडिशनल डिसेबिलिटी दैट हैम्पर इज ब्रेल रीडिंग. कई बार कई बच्चों के मान लीजिए फिंगर पालसी है, वो उसका हाथ ही नहीं ठीक से काम करता है तो वो कई बार अच्छे से ब्रेल पढ़ नहीं पाएगा. ऐसी सिचुएशन में हमें ब्रेल की ज्यादा हो सकता है सेम कंडीशन में भी एम्फेसाइज करना पड़ेगा कि इंस्टेड ऑफ ब्रेल ही डिपेंड्स मोर ऑन प्रिंट इफ पॉसिबल. देयर आर सर्टेन चिल्ड्रन हु आर वेरी सेंसिटिव टू द टच थिंग, सो दे माइट नॉट बी एबल टू रीड ब्रेल वेरी वेल.
दे मे जस्ट गो फॉर प्रिंट इफ दे हैव दैट मच विजन विद देम. So these were the certain characteristics of a print reader among the low vision child, and after that our expert told us about what are the various characteristics of those kids who are the braille reader ki jaise ki hamare expert ne baat ki that they should not be affected by some other disability that may hamper their braille reading ki jab hum baat karte hain. And these kids who are doing braille reading, they generally show a very steady progress while they have been taught how to do this braille reading. उसके बाद दीज किड्स दे आर मोर ऑफ सेंसिटिव टूवर्ड्स टचिंग एनीथिंग. अगर हम किसी भी प्रकार का ऑब्जेक्ट उनके हाथ में देते हैं देन दे फर्स्ट दे डू ट्राई टू एक्सपीरियंस द टच ऑफ दैट थिंग रादर देन जस्ट पुटिंग दैट ऑब्जेक्ट इन इन फ्रंट ऑफ देयर आईज या फिर क्वाइट क्लोज टूवर्ड्स देयर आईज. सो दीज वर द सर्टन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ चाइल्ड हु इज डूइंग द ब्रेल रीडिंग और हु इज लर्निंग टू डू द ब्रेल रीडिंग. सो अभी आपने मैम हमें बताया कि डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स प्रिंट रीडर की क्या है अमंग लो विजन चाइल्ड एंड ब्रेल रीडर के आपने कैरेक्टरिस्टिक्स बताए. सो व्हाट आर द अदर मीडियम्स यू नो थ्रू विच अ चाइल्ड कैन बी टॉट हु सफरिंग फ्रॉम लो विजन. लो विजन बच्ची या तो प्रिंट से पढ़ाई लिखाई कर रहा है या ब्रेल से कर रहा है, लेकिन हम लोगों के लिए एक चुनौती होता है टू डिसाइड ऑन द प्राइमरी लिटरेसी मीडियम कौन सा उसके लिए ज्यादा इम्पॉर्टेंट है. तो उसमें एक चीज है वर्किंग डिस्टेंस फ्रॉम द बुक. अगर हम देखते हैं बच्चा बहुत झुक के किताब के ऊपर पढ़ना पड़ता रखता है सर रख के एकदम पढ़ने लगता है तो दैट मीन्स इट्स टायरिंग फॉर द चाइल्ड. उस समय उस बच्चे के लिए हो सकता है हम लोग डिसाइड करते हैं कि इतना कम डिस्टेंस है फ्रॉम द बुक एंड आइज maybe the child will do better if we try braille with him. kabhi kabhi portability of the reading medium bhi important ho jata hai. kitni bhari kitni kitab kya leke jaoge us samay agar functional literacy hai main points ko braille mein pad print mein pad sakta hai to hum log usko bhi allow karte hain ki ha theek hai utna to pad le functional literacy ke layak unko print hame sikha dena hai. इसके अतिरिक्त जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो किसी टीचर को समझना है दैट इज रीडिंग रेट एंड रीडिंग एक्यूरेसी. बच्चा छोटा है धीरे धीरे पढ़ रहा है चल जाता है, लेकिन बच्चा अभी पहुंच गया क्लास 9th में 10th में जहां बहुत ज्यादा पढ़ाई करनी है और उतने ज्यादा पढ़ाई के टाइम पर अगर आप देखते हैं कि उसकी रीडिंग स्पीड इतना कम है इतने धीरे धीरे वो पढ़ रहा है कि सेंटेंस की वो मीनिंग भी ढंग से नहीं बना पा रहा है. तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग कई बार शुरू से ही कोशिश करते हैं कि इस बच्चे को या तो हम प्रिंट पढ़ाए या तो सॉरी प्रिंट के जगह ब्रेल पढ़ाए या हम ऐसा करें जैसे आपने पूछा था और भी कोई पद्धति है ऑडियो टेप के माध्यम से उसको टेप रिकॉर्डिंग पद्धति से या किसी रीडर के माध्यम से पढ़ के उसे चीजें सुनाया जाए ताकि वो चीजों को समझ सके. और रीडिंग रेट को हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इसके लिए मैं थोड़ा सा उपाय उन टीचर्स के लिए बताना चाहूंगी जो टीचर्स बहुत बार इसी परेशानी में रहते हैं कि ये बच्चा प्रिंट पढ़ेगा कि ब्रेल पढ़ेगा उनको यही नहीं समझ में आ रहा है. इट्स नॉट अ वेरी इजी डिसीजन टू मेक. एट टाइम्स वी टेक हेल्प फ्रॉम द डॉक्टर्स टू अंडरस्टैंड द प्रोग्नोसिस ऑफ हिज आई कंडीशन. And at the same time, there are now doctors here in Delhi, I know, in Venu, in Shop Eye Hospital, who can guide the teachers in deciding whether this child will do well if put on braille or the child will do well if I can teach him print. But nevertheless, we need to understand how reading rate could be calculated. So you mean to say it's possible to project in the future whether the child will be able to read through the print or through the braille? We can try to understand that, and if we feel there are two schools of thought. There are certain people who still believe that if the child has come to a school for the blind and if the child is anyway coming under the category of visual impairment, then he has to learn braille. There is no other way. Whether he learns print or not, that is secondary, but he has to learn braille. But nowadays there are many experts who are of opinion that print can also be the primary literary medium for many of these low vision children, and they can
एज एन एडिशनल हेल्प लर्न ब्रेल और मे कैन और कैन इवन डिपेंड ऑन ऑडियो टेप मटेरियल और अ रीडर और अ कंप्यूटर बेस्ड वेयर दे कैन गेट लार्ज प्रिंट एंड कंटिन्यू विद देयर रीडिंग राइटिंग इन दैट वे. But whatever we do, it is very important to understand whether it's braille or it's print, the child is being able to read at a good speed so that he can make out what he is reading. If there is no comprehension, if you just go on reading in a very slow pace, at times you will not be able to understand what you are reading. I can give you an example, like whatever I've written on the PowerPoint now. Suppose I read it like this, U-S-E, use, A-P-P-R-O, doesn't really make any sense. So at least use appropriate short passage of text from students' books at their level. There should be a minimum speed. So how to understand that reading rate, how to calculate that? You can select a passage, short passage from a text of the student's book of his own level. It is not that you are selecting something below his level or above his class level. And then prepare it in its preferred medium. Suppose he uses a magnifier along with print, make it in that format. Or if he uses large print, make it as large as he requires. And let the student read it orally or silently or both, depending on the age of the child. If the child is very young, he might like to read it orally, loudly, or if it is a grown-up boy, he may like to read it silently, or can be you can use both. Then time the reading in seconds, how much time he has taken. Ask at least 5 questions from that passage, and 4 needs to be correct. That is 80% correct answers the person has to give. This will give us an indication that he has understood. Whatever his reading speed was, he could reply 4 questions right out of 5. That means he has understood it. Then we can find out the rate of reading, number of words in the passage divided by number of seconds spent in reading multiplied by 60. That is words per minute. So it's very important for the child, whether he's a braille reader or whether he's a print reader, to be consistent in whatever he's reading, and it's very important for him at the same time to comprehend and to make out of what exactly he's reading. Otherwise reading will not be beneficial for him, because he will go on reading if he doesn't understand what he is reading, because he has read it very slow, or if he has read it omitting too many words. Then it is at times of no use to the child. So one has to decide on the medium depending on the reading rate and also the fatigue. At times the child is so fatigued if he has to read print for a long time. At that point of time, we feel that it would have been good if he was given an option of braille or maybe audio tape to continue with his studies. Okay. सो हमारे एक्सपर्ट ने बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमें रीडिंग रेट के बारे में टिप्स दिए कि व्हाट इज़ द मेन मेथड कि हम बच्चे का जो रीडिंग रेट है उसको इवैल्यूएट कर सकते हैं एंड हाउ इट कैन बी फर्दर एनहांस्ड बाय डिफरेंट अदर वेज आल्सो. सो व्हाट नेक्स्ट मैम आफ्टर दिस रीडिंग रेट? आई थिंक आई विल राइट नाउ लाइक टू सबमिट अप बाय गिविंग यू अगेन very basic few things to remember, and if we can remember these things, we'll be able to help a low vision child in our classroom. The very first thing is, depending on the part of the eye that has been impaired, the clarity, the completeness or comprehension of the image may be impacted. So not two low vision children will be alike. We need to understand which part of his eye has been impaired. And use of vision is often observed in the areas of movement, communication, and interaction with people and objects. Another thing, just now, whenever we are observing a low vision child, we should be able to
be aware of his movement, his communication, his interaction with people and objects. This will give us a clue of how much he can use his vision. And examine the following dimensions when making environmental and task modifications. What are these dimensions? Time, space, illumination, color, contrast, and position. Position becomes very important with many of these children who have low vision along with additional disabilities. There could be a child who has some neurological involvement, and if you are not giving him a right kind of position, it may trigger reflex in the child. So one has to be very careful when deciding on these factors: the time, space, illumination, color, contrast, and position. Okay, so most of the things, ma'am, our expert has just summarized about low vision child. अगर एक बार हम फिर दोबारा उन चीज़ों को एक छोटे उसमें समराइज कर सकें, सो आई थिंक इनिशियली तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू डिफरेंशिएट बिटवीन अ चाइल्ड हु हैज़ लो विजन एंड बिटवीन अ चाइल्ड हु इज़ कम्प्लीटली ब्लाइंड. बिकॉज जैसा कि हमें हमारी एक्सपर्ट ने बताया कि इन अर्लियर टाइम्स मोस्ट ऑफ द सिचुएशंस में ऐसा ही होता था कि जितने भी प्रोफेशनल्स थे, दे यूज टू थिंक दैट इफ अ चाइल्ड इज कमिंग टू अ स्कूल वेयर विजुअली इम्पेयर्ड पीपल आर स्टडिंग, तो यही समझा जाता था दैट दिस पर्टिकुलर पर्सन इज ब्लाइंड. बट इट वॉज नॉट ऑलवेज द केस. कुछ केसेस में जो रेजिडुअल विजन था दैट वॉज बींग फाउंड, एंड दैट इज द रीजन कि आज हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि बिटवीन द पर्सन हु इज कम्प्लीटली ब्लाइंड एंड अ पर्सन हु इज लो विजन, या फिर जिनका जो रेजिडुअल विजन है दैट इज स्टिल बींग लेफ्ट. यानी कि हमारे एक्सपर्ट ने हमें बताया था कि असेसमेंट का जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे है टू डिफरेंशिएट वेदर अ चाइल्ड इज कम्प्लीटली ब्लाइंड और स्टिल ही हैज सम रेजिडुअल विजन, जिसको कि आगे फर्दर प्लानिंग के लिए यूज किया जा सकता है ताकि व्यक्ति जो है अपने डे टू डे फंक्शनिंग के जो टास्क है उनको इफेक्टिवली जो है परफॉर्म कर सके. आफ्टर दैट हमारे एक्सपर्ट ने हमें बताया था अबाउट द विजुअल, अबाउट द सर्टन विजुअल स्किल्स दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट टू असेस, जिसमें कि ट्रैकिंग की हमने बात की थी, हमने स्कैनिंग की बात की थी, देन डिस्क्रिमिनेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स इज इक्वली इंपॉर्टेंट बिसाइड्स आइडेंटिफिकेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स, देन मैचिंग ऑफ द ऑब्जेक्ट्स, अवेयरनेस ऑफ द ऑब्जेक्ट्स की जब हम बात करते हैं. देन आफ्टर दैट आर एक्सपर्ट टोल्ड अस अबाउट द बेसिक जनरल प्रिंसिपल्स जो होते हैं व्हेन वी आर डीलिंग विद अ पर्सन विद लो विजन, लाइक सिंपल टू कॉम्प्लेक्स की तरफ हम मूव ऑन करते हैं. यानी कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू प्रोवाइड ओनली सिंपल बेसिक इंस्ट्रक्शन और द सिंपल कॉन्सेप्ट टू द चाइल्ड, एंड देन वी ग्रेजुअली मूव ऑन टू द डिफिकल्ट वन और द कॉम्प्लेक्स वंस. उसके बाद प्रॉपर लाइटिंग की हमने बात की थी, दैट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि क्लास में जो है वो प्रॉपर लाइटिंग हो ताकि बच्चे को जो है वो इफेक्टिवली दिख सके. देन टीचिंग टेक्निक्स की हमने बात की थी, दैट कैन बी कैरिड ऑन वाइल देयर इज अ चाइल्ड इन द क्लास हु हैज लो विजन. लाइक जो टीचर है, जो क्लासरूम टीचर है, वेदर इट्स अ रेगुलर टीचर और वेदर इट्स अ स्पेशल एजुकेटर, व्हेन शी इज राइटिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड देन इट्स इंपॉर्टेंट के साथ साथ उनको वर्बलाइज किया जा सके इंस्ट्रक्शन को या वट एवर वट इज बिंग विच इज बिंग राइटिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड. देन एक्स्ट्रा टाइम देना बच्चों को बहुत ज्यादा जरूरी है. देन रेस्टिंग एंड पॉज विच इज बिंग प्रोवाइडेड, विच शुड बी प्रोवाइडेड एट द रेगुलर इंटरवेल टू द चाइल्ड विद अ स्पेशल नीड्स. देन पीयर का कोऑपरेशन जो है, दिस इज समथिंग विच इज इंडिस्पेंसिबल, एंड इसमें जो क्लासरूम टीचर्स हैं या जो स्पेशल एजुकेटर्स हैं उनका मेजर रोल प्ले होता है ताकि किस तरीके से कोऑर्डिनेट कराया जाना चाहिए, किस तरीके से पेयर का जो कोऑपरेशन है वो दिया जा सके टू द चाइल्ड हु हैज स्पेशल नीड्स. देन मटेरियल की हमने बात की थी, दैट वट एवर मटेरियल इज बिंग प्रोवाइडेड टू द चाइल्ड इट शुड बी इन द लार्ज प्रिंटेबल फॉर्म्स दैट कुड बी रिटन विद ईदर विद मार्कर पेन्स और विद थिक फेल्ट पेन्स जो होते हैं. देन हमने क्लासरूम अरेंजमेंट की बात की थी या जो क्लासरूम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हमने बात किया था, जिसमें फिजिकल एस्पेक्ट पे हमारे एक्सपर्ट ने हमें बताया था दैट सिटिंग अरेंजमेंट इज समथिंग विच शुड बी एम्फोसाइज्ड अपॉन. विजुअल डिस्प्लेस दैट वाज बीइंग डिस्कस्ड अर्लियर आल्सो, इट शुड बी प्रोमिनेंट, इट शुड बी एट द प्रॉपर हाइट ताकि बच्चा जो है उसको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम ना आए विजुअल स्टिमुलस की तरफ ध्यान देते हुए. देन अगेन प्रॉपर लाइटिंग, प्रॉपर मटेरियल इज इक्वली इंपॉर्टेंट. देन लो विजन के जो डिवाइसेज होते हैं, वेदर इट्स द ऑप्टिकल डिवाइस और द नॉन ऑप्टिकल डिवाइस, यहाँ पे
खास एम्फोसाइज किया गया था कि उनकी जो मेंटेनेंस है दैट इज इक्वली इम्पॉर्टेंट, बिकॉज दिस इज समथिंग जो मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम ओवरलुक कर जाते हैं, बट दिस इज समथिंग दैट रियली नीड्स टू बी कंसिडर्ड ऑन. उसके बाद हमें रीडिंग टिप्स एक्सपर्ट ने हमारी दिए थे कि वॉट आर द डिफरेंट रीडिंग टिप्स दैट हैज टू बी कंसिडर्ड इन माइंड अलॉन्ग विद द राइटिंग टिप्स. देन हमें हमारे एक्सपर्ट ने टिप्स दिए थे व्हेन इट कम्स टू द इंटीग्रेशन और द मेन स्ट्रीमिंग ऑफ द चाइल्ड, व्हाट आर द डिफरेंट थिंग्स दैट हैज टू बी कंसिडर्ड इन माइंड व्हिच आई जस्ट टोल्ड यू, चाहे वो विजुअल डिस्प्ले में हो, प्रॉपर लाइटिंग हो, हमारा जो खुद का जो एटीट्यूड होता है व्हाइल हैंडलिंग विद दैट चाइल्ड, हम किस तरीके से पेयर्स के ऊपर कार्य कर सकते हैं, उनको मोटिवेट कर सकते हैं कि जो व्यक्ति है, जो लो विजन व्यक्ति है, उसके साथ एक पॉजिटिव एटीट्यूड जो है वो बाकी जो क्लासरूम पेयर्स हैं और जो एक एम्पथेटिक एटीट्यूड जो है वो रख सकें. एंड उसके बाद हमें हमारे एक्सपर्ट ने बताया था व्हाट आर द मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दोज चिल्ड्रन हु आर ब्रेल रीडर और हु आर द प्रिंट रीडर एंड अदर कंसिडरेशन ऑल्सो बिसाइड इज ब्रेल रीडिंग या फिर जो प्रिंट रीडिंग की हमने बात की थी. सो दैट वॉज ऑल फॉर टूडेज डिस्कशन फ्रॉम आर एक्सपर्ट. आई होप कि मैं समराइज कर पाई हूँ अब तक जो भी हमारे एक्सपर्ट ने बताया. सो थैंक यू सो मच मैम फॉर कमिंग हेयर एंड आज आपने हमें इतनी इंपॉर्टेंट चीजें बताई. नेक्स्ट टाइम हम फिर लौटेंगे एक नए डिस्कशन के साथ और एक नए एक्सपर्ट के साथ. बने रहिए RCI के नवशिखर चैनल पर. धन्यवाद. थैंक यू. We'll be right back.